أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا انك انت العلیم الحکیم محترم معزز دوستوں بزرگوں نوجوان ساتھیوں ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں ہر طریقے کی تعریف ہر طرح کی تعریف ہر طرح کی بڑائی ہر طرح کی کبریائی عظمت و جلالت کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے جس نے ہمیں اس کے کلام مقدس کتاب مبارک کی تفسیر کرنے کی اس نے ہمیں توفیق عطا فرمائی ہے مختصر تفسیر کا یہ سلسلہ ہے اور یہ اس کی تیسری کڑی ہے اور اس کی تیسرے پارے کی انشاءاللہ تبارک و تعالی آج ہم تفسیر کریں گے اللہ کے حکم سے اللہ کی توفیق سے محترم معزز دوستوں بزرگوں پارے کا نام تلک الرسل ہے اردو زبان میں اگر آپ اس کا ترجمہ کرنا چاہیں گے تو اردو میں اس کا ترجمہ ہوتا ہے یہ انبیاء یہ پیغمبر یہ سب رسول یہ اس کا ترجمہ ہوتا ہے یہ اس کے بعد کیا بتایا گیا ہے تو یہ کہہ کر اس کے بعد کی جو آیت کریمہ ہے تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض یہ انبیاء ہیں یہ رسول ہیں جن کی ایک کو دوسرے پر ہم نے فضیلت دی ہے فضلنا بعضهم على بعض بعض کو بعض پر ہم نے فضیلت دی ہے منہم من کلم اللہ ان میں سے بعض رسول ایسے ہیں جن سے اللہ تبارک و تعالی نے کلام کیا ہے اللہ نے بات کی ہے یہ ان رسولوں کی فضیلت ہے ورفع بعضهم درجات اور بعض کے درجات کو اللہ تبارک و تعالی نے بلند کیا ہے وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ اور عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کو ہم نے واضح اور کھلی نشانیاں ہم نے عطا کی یہ ان کی فضیلت ہے وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ اور روح القدس جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے ہم نے ان کی مدد کی یہ ان کی فضیلت ہے وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا قُتَتَلَ الَّذِينَ مِن بَعْدِهِم مِن بَعْدِ مَا جَاتْهُمُ الْبَيِّنَاتِ وَلَكِنْ اِخْتَلَفُوا فَمِنْهُم مَّنْ آمَنَ وَمِنْهُم مَّنْ كَفَرْ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا قُتَتَلُوا وَلَكِنَّ اللَّهَ يَفْعَلُ مَا يُرِيد محترم معزز دوستوں بزرگوں آپ کو ترجمے سے پتا چل گیا ہے کہ اس کے اندر تفضیل انبیاء ایک لفظ میں اگر میں کہوں بعض انبیاء اکرام رضوان علیہم السلام کی بعض پر جو فضیلت جس کو ایک لفظ میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ تفضیل انبیاء کا عنوان ہے جس سے پارہ نمبر 3 کا آغاز ہو رہا ہے انشاءاللہ تبارک و تعالی کچھ دیر میں میں اس کی جو قدر تفسیر ہے آپ کے سامنے بیان کروں گا مختصر تفسیر آپ کے سامنے بیان کروں گا اس کے بعد آیت نمبر 250 پر 5 کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اس قرآن مجید کی سب سے عظیم آیت سب سے بڑی آیت سب سے اہم آیت سب سے بڑی جو آیت ہے اعظم آیت فی القرآن جسے حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے جسے ہم آیت الکرسی کہتے ہیں جس میں مکمل 10 جملے موجود ہیں الحمدللہ آج پارہ نمبر 3 میں تلک الرسل میں وہ چیز موجود ہے پھر اس کے بعد آیت نمبر 250 پر 6 کے اندر الحمدللہ لا اکراہ فی الدین اس دین کی خوبی کیا ہے کہ یہ دین میں داخلے کے لیے کسی پہ جبر نہیں کیا جائے گا زبردستی سے کسی کو مسلمان نہیں بنایا جائے گا زبردستی سے کسی کو اسلام میں آنے کے لیے نہیں کہا جائے گا الحمدللہ یہ بھی پارہ نمبر 3 کے اندر 250 پر 6 نمبر کی آیت میں ہے پھر اس کے بعد ایک ایسا مناظرہ کہہ لیجئے یا پھر مقال
मुकालमा कह लीजिए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम और नमरूद के बीच का जो मुकालमा है, जो बातचीत हुई है, नमरूद जो मुतकब्बिराना अंदाज में अपने आप को इलाह कहता था, अपने आप को माबूद कहता था, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उसे समझाने की कोशिश की, तू माबूद नहीं है, मेरा माबूद तो वो है जो मारता है और जिलाता है। सुभान अल्लाह। अलम तरा इला अल्लज़ी हाज्जा इब्राहिम फी रब्बिह अनाताहु अल्लाहुल मुल्क इज़ क़ाला इब्राहिम रब्बी अल्लज़ी यहयी व युमीत। तो उस नादान ने, उस बेवकूफ ने कहा मैं भी मारता हूं और जिलाता हूं। قال انا احيي واميت سبحان الله। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उसके सामने जो बात कही, قال ابراهيم, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा मेरा रब वो है जो सूरज को मशरिक से निकालता है और मगरिब में गुरूब करता है। अगर तू अपने आप को जो माबूद कह रहा है, अगर तू हकीकी माबूद है तो तू एक काम कर, तो तू सूरज को मगरिब से निकाल और मशरिक में गुरूब करके दिखा। सुबहान अल्लाह। ये जो आयत करीमा है और जो अंदाज है, सुबहान अल्लाह, ये आज के पारे के अंदर, पारा नंबर 3 के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह देखिए आयतें, लफ्ज़ क़ाला इब्राहिम फ़इन्नल्लाह याती बिश्शम्सि मिनल मशरिक फ़ाती बिहा मिनल मग़रिब फ़बुहितल्लज़ी कफ़र वल्लाहु ला यहदिल क़ौमज़ ज़ालिमीन। भक्का बक्का हो गया काफिर, क्या तर्जमा है, हक्का बक्का हो गया, कुछ बोल नहीं सका। थोड़ी सी कुदरत अल्लाह क्या दे देता है, थोड़ी सी ताकत अल्लाह ताला क्या ये दुनिया के बादशाहों को, दुनिया के मिनिस्टरों को अल्लाह दे देता है। अपने आप को ये माबूद समझने लगते हैं, अपने आप को ये खालिके कायनात समझने लगते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को सुबहान अल्लाह अल्लाह ने क्या उस वक्त में बात डाली और क्या इब्राहिम ने उसके सामने कहा, ठीक है अपने आप को तो कमजोरों को मारकर, नादारों को मारकर, जो ऐसे लोग हैं मासूमों को मारकर और जालिमों को तो छूट देकर ये समझता है कि तू वक्त का माबूद है, तो एक काम कर, इन्नल्लाह यती बिश्शम्स मिनल मशरिक फाती बिहा मिनल मगरिब। आज के इस पारे के अंदर यह भी मौजूद है। आयत का नंबर है मेरे भाइयों 250 पर 8 आयत का ये नंबर है। फिर इसके बाद हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम के बारे में भी अल्हम्दुलिल्लाह आज कहा गया है, औकल्लज़ी मर्रा अला क़रियतिन वहिया ख़ावियतुन अला उरूशिहा औकल्लज़ी मर्रा अला क़रियतिन वहिया ख़ावियतुन अला उरूशिहा क़ाला अन्ना युहयी हाज़िहिल्लाहु बादा मौतिहा। सुभान अल्लाह। उज़ैर अलैहिस्सलाम के बारे में यह कहा गया है, इसी तरह उस शख्स को नहीं देखा जो एक बस्ती से गुजरा और वो अपनी छतों पर गिरी पड़ी थी, खावियतुन अला उरूशिहा। सुभान अल्लाह। قال ان يحيي هذه الله بعد موتها, उसने कहा अल्लाह इस बस्ती को कैसे जिंदा करेगा उसकी मौत के बाद। فاماته الله 100 عام ثم بعث, अल्लाह तबारक व तआला ने 100 साल तक उसे मौत दी, फिर अल्लाह ने उसे जिंदा किया। قال كم لبث, अल्लाह ने सवाल किया कितने साल तुम इस हालत में रहे। قال لبثت يوما او بعض يوم, तो उसने कहा एक दिन या एक दिन का कुछ हिस्सा मैं इस हाल में रहा। قال بل لبثت 100 عام فانظر الى طعامك وشرابك لم يتسنى। सुभान अल्लाह। अल्लाह ने उससे कहा तुम तो 100 साल तुम मुर्दा रहे थे, 100 साल। फंदुर इला तआमिक व शराबिक लम यतसन्ना, देखो अपने खाने को अपने पीने को वो उसी तरीके से हैं, वो बदबूदार नहीं हुए हैं। वंदुर इला हिमारिक व लिनजअलक आयतल लिन्नास, और अपने गधे को देखो। ولنجعلك آية للناس, हम तुमको लोगों के लिए एक दलील बनाना चाहते हैं। वंदुर इला العظام, और हड्डियों की तरफ देखो। كيف ننشزها ثم نكسوها لحما, कैसे हड्डियों के ऊपर गोश्त हम डालते हैं। فلما تبين له, जब उनके सामने ये चीज वाज़ह हो गई। قال اعلم, तो उन्होंने कहा मैं जानता हूं। ان الله على كل شيء قدير, अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखता है। अल्लाह तबारक व तआला मरने के बाद हर इंसान को दोबारा उठाएगा, ये बताने के लिए सुबहान अल्लाह आज की इस नमाज तरावी में दो आयतें हैं है मेरे भाइयों मेरी बहनों। सुभान अल्लाह। एक आयत नंबर 250 पर 9 और आयत नंबर 260, बाजू दो आयतें हैं। एक इस आयत के अंदर उज़ैर अलैहिस्सलाम का किस्सा है, एक बस्ती का किस्सा है, उनको खुद 100 साल तक अल्लाह तबारक व तआला मुर्दा रखकर जिंदा करने का किस्सा है। फिर उसके बाद आयत नंबर 260 में इब्राहिम अलैहिस्सलाम का किस्सा है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने यह सवाल किया था, वइज़ क़ाल इब्राहिम रब्बी अरिनी कैफ तुहयिल मौता, इब्राहिम ने कहा अरे मेरे परवरदिगार मैं देखना चाहता हूं तो कैसे मुर्दों को जिंदा करता है। قال ولم تؤمن, चार परिंदों का जो किस्सा है, चार परिंदों को लेकर उन्हें ज़बह करके उनके अज्ज़ा को मिलाकर पहाड़ों पे रखने का जो किस्सा है, फिर उनको पुकारने का जो किस्सा है, ये दोनों किस्से मुर्दों को जिंदा करने का जो किस्सा है। अल्हम्दुलिल्लाह सूरह बकरा में मैंने इससे पहले भी कहा है आप भाइयों के सामने, 5 ऐसे वाकियात हैं सूरह बकरा के अंदर जिसमें मुर्दों को जिंदा करने की बात की गई है और अल्लाह ने जिंदा किया है। दो तो अभी आपके सामने मिल गए, 250 पर 9 और 260, ये दो आयतों में दो वाकियात
आपको मिल गए इंशाल्लाह कुछ देर के बाद। और तीन चीजें तुम्हारे सामने मैं बयान करूंगा। और तीन चीजें कौन सी हैं जिसमें अल्लाह ने मुर्दों को जिंदा किया है, इसी दुनिया के अंदर अल्लाह ने जिंदा किया है, और यह बताया है कि जैसे यह मुर्दा जिंदा हो सकता है वैसे तुम भी मरने के बाद जिंदा होगे। तुम्हें खड़ना है अल्लाह के सामने, अपने किए का हिसाब देना है अल्लाह के सामने। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। उसके बाद मेरे भाइयों, मेरी बहनों, कुछ आयतें आज अल्लाह के रास्ते में खर्च करने के ताल्लुक से हैं। कितनी आयतें हैं अल्लाह के रास्ते में खर्च करने के ताल्लुक से? सुभान अल्लाह। आयत नंबर 260 पर एक से लेकर आयत नंबर 270 पर पांच तक तकरीबन 15 आयतें, तकरीबन 15 आयतें 261 से लेकर 275 तक कैसे अल्लाह के रास्ते में खर्च करना है, आदाब क्या है खर्च करने के, किसी को देने के बाद एहसान जतलाना कितना बड़ा जुर्म है हमारे दीन के अंदर, कितना बड़ा जुर्म है हमारे दीन के अंदर, लोगों को देने के बाद एहसान जतलाना मैंने दिया है, ये मेरा दिया हुआ है, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। आज के पारे के अंदर उस जुर्म को बताया गया है। सुभान अल्लाह। खर्च करते हैं तो कितना सवाब मिलेगा, तुम्हारी नेकियां कैसे बढ़ेंगी, तुम्हें क्या मिलेगा, अल्लाहु अकबर, ये भी आज बताया गया है। और इसी के लगे हाथों इन्हीं 15 आयतों के अंदर आदाब खर्च को बताते हुए सुभान अल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला ने खर्च करने वाले की जो बड़ी फजीलत है, बड़ी फजीलत, और जो नहीं खर्च करते हैं, और मैंने इससे पहले भी अल्हम्दुलिल्लाह या आगे भी ये बात आने वाली है इंशाअल्लाह ताला, जो गरीबों को देखकर, उनके कपड़ों को देखकर समझते हैं कि ये लोग जो है मालदार हैं, अल्लाह ने उन्हें जाहिल कहा है। ये जो 15 आयतें हैं खर्च करने के बारे में बड़ी बेहतरीन सी आयतें हैं। फिर इसके बाद आयत नंबर 270 पर पांच, उसके बाद मान लीजिए 70 पर 5 से लेकर, वहां से लेकर 270 पर 9 तक, ये जो आयतें हैं सुभान अल्लाह सूरह बकरा की, ये बड़ी अहम आयतें हैं इस उम्मत मुस्लिमा के लिए, बड़ी अहम आयतें हैं। सुभान अल्लाह, ये उम्मत मुस्लिमा के लिए, आज की जिल्लत के लिए बड़ी अहम आयतें हैं। आज जो उम्मत गिर रही है, जवाल का शिकार है, पस्ती का शिकार है सुभान अल्लाह, इसलिए कि इन आयतों के अंदर सूद के बारे में बहुत अच्छे अंदाज में बयान किया गया है। सूद क्या है, रिबा क्या है, उसकी कबाहत क्या है। सूद करने वाला, याद रखिए, कलामे इलाही कभी गलत नहीं हो सकता, रसूल की बात कभी गलत नहीं हो सकती। सारी दुनिया गलत हो सकती है, सारा बैंकिंग सिस्टम खराब गलत हो सकता है, सारी डिग्रियां खराब हो सकती हैं, गलत हो सकती हैं, मगर आज जो पारा नंबर 3 में 270 पर 5 में जो कहा गया है मुअज्जज सामईन हजरात, ये गलत नहीं हो सकता। ये कलाम जिसका एक हर्फ भी गलत नहीं है, ये गलत नहीं हो सकता। तुम्हारी तालीम गलत हो सकती है मगर कलाम इलाही कभी गलत नहीं हो सकता। इसके बारे में मैं तफसीली गुफ्तगु कुछ देर के बाद करूंगा। फिर उसके बाद आदमी अगर मजबूर है और किसी ने किसी को कर्ज दिया है, उसके बाद ही फौरन सूद की आयत के फौरन बाद अल्हम्दुलिल्लाह ये आयत करीमा मौजूद है। जी हाँ, आदमी अगर कमजोर है, उसके पास ताकत नहीं है, कर्ज लौटाने की कुव्वत अल्लाहु अकबर उसके पास नहीं है, और अगर दूसरा आदमी उस आदमी को थोड़ा वक्त देता है, थोड़ा टाइम देता है, कर्जदार को मजबूर की मजबूरी को समझते हुए अगर उसे जरा वक्त देता है, सुभान अल्लाह, उसका क्या अजर हमारे दीन के अंदर मौजूद है। आज के इस पारे के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह उसको भी बताया गया है, उसको भी बताया गया है। وَإِنْ كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ وَأَنْ تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ। अगर आदमी तंगदस्त हो, तकलीफ में हो, परेशानी में हो, فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ, उसे थोड़ा वक्त दो जब तक कि उसके पास तकलीफ दूर ना हो जाए, उसका क्या सवाब है। 280 नंबर की आयत में यह सवाब बताया गया है। फिर बाज उलमा के मुताबिक कुरान मजीद की आखिरी आयत करीमा नुजूल के एतबार से जो है आज के पारे में मौजूद है, आयत नंबर 280 पर एक, وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ। बाज अहले इल्म का यह मानना है, यह आखिरी आयतों में से एक आयत है नुजूल के एतबार से। फिर उसके बाद आयत नंबर 2, यही थी 280 पर 2 नंबर की जो आयत करीमा है, अतवलु आयतिन फिल कुरान, सारे कुरानी मजीद के अंदर सबसे तवील आयत है, सबसे लंबी आयत है अल्हम्दुलिल्लाह सारे कुरान मजीद के अंदर। इस लंबी आयत को जो नाम दिया गया है, आयतुद्दैन भी इसको कहते हैं, कर्ज की आयत भी इसको कहते हैं, तिजारत कैसे करना है, अगर एक दूसरे से मुआमला कर रहे हैं, लेन देन कर रहे हैं, बाप बेटे से कर रहा हो, बेटा बाप से कर रहा हो, भाई भाई से कर रहा हो, दोस्त दोस्त से कर रहा हो, बहुत सारे लोग कहते हैं मैंने एतिमाद किया, इसने धोखा दे दिया, कोई दलील है, कोई दलील नहीं,
कोई लिखत है कोई लिखत नहीं है, कोई दस्तावेज है कोई दस्तावेज नहीं है, कोई एग्रीमेंट नहीं है। हजारों लोग हैं दुनिया के अंदर बर्बाद हो गए हैं। अकबर ने कहा, अकबर मुझे बर्बाद किया एतिमाद ने। सुभान अल्लाह, आज की आज के इस पारे के अंदर अल्लाह पाक ने हमें हुक्म दिया, मुसलमानों मैं भी आप में शामिल हूं, अल्लाह ने हुक्म दिया है कारोबार करो तो लिख लिया करो, गवाह मुकर्रर किया करो। दो मर्दों को गवाह रखो, अगर दो मर्द नहीं मिल रहे एक मर्द दो औरतों को रखो। यही वो आयत करीमा है जिसमें बताया गया है कि एक मर्द की गवाही दो औरतों की गवाही के बराबर है। अगर नहीं मिल रहा है तो ऐसा करो। आज के इस पारे के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह ये भी मौजूद है मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्ग, मेरे दोस्तों। फिर इसी तरीके से आज ही के पारे के अंदर एक दो एक आयत करीमा वो भी है जो सहाबा इकराम जिसके नाजिल होने के बाद बहुत परेशान हो गए थे सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन। वो आयत करीमा ये है, दिल के अंदर जो वसवसे आते हैं, दिल के अंदर जो ख्यालात आते हैं, अलग अलग किस्म के ख्यालात इंसान को आते हैं, 280 पर चार नंबर की आयत है। इन ख्यालात का हमारे दीन में हुक्म क्या है, इन ख्यालात का कितने मसले, लाखों लोगों के मसले हल हो जाएंगे इस आयत करीमा में। लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्ध व इन तुबदु मा फी अनफुसिकुम औ तुख्फूहु युहासिबकुम बिहिल्ला फयगफिरु लिमन यशा व युअद्दिबु मन यशा वल्लाहु अला कुल्ली शयइन कदीर। इसके अंदर व इन तुबदु मा फी अनफुसिकुम, सुभान अल्लाह, तुम्हारे दिलों में जो कुछ है, जो कुछ है, खा तुम से जाहिर करो या छुपाओ, अल्लाह उसका हिसाब लेगा। युहासिबकुम बिहिल्ला, अल्लाह उसका हिसाब लेगा। सहाबा परेशान हुए, सहाबा नबी के पास गए, सुभान अल्लाह। तो नबी ने क्या जवाब दिया सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन को, तो ये मैं पढ़ देता हूँ हदीस तुम्हारे सामने। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के सामने यही लफ्ज़ कहा कि जो भी ख्यालात आते हैं इंसान के दिल में, बुरे ख्यालात, सहाबा ने, कुछ सहाबा ने तो यहां तक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा हमारे जहन के अंदर ऐसे ऐसे ख्यालात आते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर हम कहेंगे तो हमें डर है कि कहीं हम काफिर ना हो जाएं। अल्लाहु अकबर। इनका हुक्म इस्लाम के अंदर क्या है, कुरान मजीद में मैं आयत ये हदीस पढ़ देता हूँ, हो सकता है कि तफसीली गुफ्तगू में उस वक्त मौका ना मिले और ये अहम बात हमारे से रह जाए। हदीस में तुम्हारे सामने इंशाल्लाह सही बुखारी, सही मुस्लिम, अबू दाऊद, तिर्मिजी, नसाई, इब्ने माजा, इतने किताबों के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह ये हदीस मौजूद है। अन अबी हुरैरा قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله تجاوز علي عن امتي ما حدثت به انفسها ما لم تكلم او تعمل। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ان الله تجاوز علي عن امتي, अल्लाह तबारक व तआला ने मेरी उम्मत से माफ कर दिया है, हटा दिया है। मा हद्दसत बिही अनफुसुहा, जो भी उसके नफ्स में, उसके दिल में जो ख्यालात आते हैं, मालम तकल्लम व तअमल, दो बातें जहन में रखें, उन गंदे ख्यालात को जबान से अदा ना करें। हां, ये जो लोग हैं आज रुश्दी के नाम से, नसरीन के नाम से, ये लोगों के जहनों में ये ख्यालात आए, इन्होंने इसे लिख के बता दिया, किताबी शक्ल दे दी इन्होंने इसे। ख्यालात शैतान तो डाले, उसका काम है ख्यालात डालना, डालेगा वो ख्यालात, गंदे गंदे ख्यालात हमारे जहनों में आते रहेंगे, आते रहेंगे। सहाबा ने कहा कि हमें डर है कि अगर हम बोलेंगे तो हम काफिर ना हो जाएं, इसे ख्यालात आते हैं। अल्लाह के रसूल ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके लिए करना क्या है, मालम तकल्लम औ तअमल, जबान से बोलना नहीं, जबान से नहीं बोलना और उस पर अमल नहीं करना। अगर ये दो चीजें आदमी करेगा वो सारे ख्यालात माफ हैं, उस पर पकड़ नहीं होगी, उस पर पकड़ नहीं होगी। अल्हम्दुलिल्लाह आज की नमाज 280 पर चार, 284 आयत नंबर 280 पर चार सूरा अल बकरा, इसमें नफ्स में आने वाली, दिल में आने वाले ख्यालात, उसका इलाज अल्हम्दुलिल्लाह कुरान और हदीस के अंदर बता दिया गया है। फिर इसी तरीके से मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आखिरी जो दो आयतें हैं अल्लाह ने, रहमान ने अपने अर्श के खजाने से निकाल कर जो दी हैं, आमन रसूल बिमा उन्जिला इलैहि मिन रब्बिही, पारा नंबर 3 सूरह बकरा की आखिरी ये दो आयतें हैं, 280 पर 5, 280 पर 6, ये सरसरी है। फिर इसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह पारा नंबर ये सूरत खत्म होती है और एक दूसरी सूरत शुरू होती है जिसे हम कहते हैं सूरत आले इमरान। अल्हम्दुलिल्लाह सूरत आले इमरान, इस सूरत के ताल्लुक से, सूरह आले इमरान के ताल्लुक से जो बातें बताई जाती हैं सूरह आले इमरान में, शुरू की 80 पर 3 आयतें जो हैं, आले इमरान में शुरू की 80 पर 3 जो आयतें हैं, एक नजरान से एक वफद आया था ईसाइयों का, नसारा का एक वफद आया था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको समझाने के लिए, मैं एक बात आपको बता दूं, शुरू में मैंने नहीं कहा, इस पारे के अंदर 125 आयतें हैं, टोटल 125 आयतें हैं, 30 पर 4 आयतें सूरह बकरा की हैं
और 90 पर एक आयतें सूरह आले इमरान की हैं। मैंने 30 पर चार आयतों के बारे में मुख्तसर खुलासा बयान किया है। 90 पर एक आयतों में 80 पर तीन आयतें सिर्फ नजरान से आने वाले वफ्द के लिए नाजिल हुई हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें समझाया ही आयतें पढ़कर। सोच के देखिए अब बाकी रही कितनी आयतें, 83 आयतें सुभान अल्लाह। बाकी जो मुख्तसर आयतें हैं उसमें बड़े बड़े अहकाम, एक बड़ी अहम आयत है आयत नंबर 8, उनको समझाते समझाते ये आयत है, बड़ी अहम आयत है जिस पे इंशाअल्लाह अल्लाह ने मौका दिया तो मैं कदर तफसीर बोलूंगा कि रब्बना ला तुज़िग़ कुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। बहुत अहम आयत है, अय हमारे परवरदिगार हिदायत देने के बाद गुमराही ना दे, दिलों को टेढ़ा ना कर। अच्छे अच्छे लोग सुबहान अल्लाह, बहुत बड़े बड़े लोग हिदायत पर आने के बाद फिर गुमराह हो जाते हैं। मुसन्निफीन, मुअल्लिफीन, सहाबा इकराम के जमाने से लेकर आज तक भी यह सिलसिला चल रहा है सुबहान अल्लाह। जी हाँ, मुर्तद होने का सिलसिला, हिदायत से हटने का सिलसिला सुबहान अल्लाह। ये बड़ी दुआ है, बड़ी दुआ है। मैं इंशाअल्लाह आखिरी दर्स के आखिरी आखिरी में इसको मैं इंशाअल्लाह लूंगा। फिर आज ही की पारे के अंदर पारा नंबर 3 आयत नंबर 30 पर एक, आयत नंबर 30 पर एक में सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला ने आयतुल इम्तिहान को भी रखा है। क्या नाम है आयत का? आयतुल इम्तिहान, इम्तिहान वाली आयत। ये आयत सलफ ने नाम दिया है, वो नाम सलफ ने, मैं इस पर इंशाल्लाह जरूर कहूंगा कुछ बातें थोड़ी देर के बाद। आयतुल इम्तिहान, हर उस मुसलमान का इसमें इम्तिहान है जो ये दावा करता है कि उसे अल्लाह से रसूल से मोहब्बत है। अल्लाह अकबर। अल्लामा इब्ने कसीर ने सलफ, इब्ने कसीर ने अगर सलफ कहा है, इब्ने कसीर कहते हैं कि मैं मेरे उलमा से सुनता हूं, मैंने सलफ से सुना है, तो कौन होंगी सहाबा इकराम, ताबेईन, तबे ताबेईन, मुहद्दिसीन। उन्होंने इस आयत को नाम दिया है और आयत है कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी, अगर तुम्हारा दावा है कि तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो मेरी इत्तिबा करो, मेरी इत्तिबा करो। ये आयत भी अल्हम्दुलिल्लाह आज के नमाज तरावी में है। मरियम अलैहिस्सलाम सुबहानअल्लाह सारी दुनिया की औरतों में सबसे अफजल हैं। ये आयत भी आज के नमाज, इसलिए कि नजरान के नसारा को नबी समझा रहे थे और इमरान उन्हीं के अब्बा का नाम है। सबसे बड़ी बात तो ये है, इमरान हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के ही वालिद का नाम है और उन्हीं के खानदान के बारे में आले इमरान, इमरान का खानदान, उनकी अम्मी का जिक्र है हन्ना, जिनको तफसीर में पेश किया गया है। जकरिया अलैहिस्सलाम का तस्किरा है जो हजरत मरियम के खालू लगते हैं। हजरत ईसा सलाम की पैदाइश का तस्किरा है, उनके मौजिजात का तस्किरा है सुभान अल्लाह, उनके कैसे पैदाइश है और जो मौजिजाना तौर पर अल्लाह ने उन्हें जो पैदा किया उसका जिक्र है। फिर दुआत हजरत में एक बहुत बड़े दाई सुभान अल्लाह, एक आयत करीमा को कहते थे वो मास्टर की है, मास्टर की, जैसे सारे कमरों की एक चाबी होती है, उससे सारे कमरे खुल जाते हैं। कहते हैं कि दावत के लिए मास्टर की है, कुल या अहलल किताब तआलु इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम अल्ला नअबुदु इल्लल्लाह व ला नुशरिका बिही शैया وَلَا يَتَّخِذَ بَعْضُنَا بَعْضًا أَرْبَابًا مِنْ دُونِ اللَّهِ فَإِنْ تَوَلَّوْا فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ سبحان اللہ۔ یہ آیت کریمہ بھی آج پارہ نمبر 3 سورہ آل عمران کے اندر الحمدللہ موجود ہے۔ اور میں الحمدللہ خوشی سے ایک بات آپ کے سامنے میں کہنا چاہوں گا، نصارہ کو سمجھاتے سمجھاتے، یہ ہمارا دین ہے، یہ ہمارا کلام ہے سبحان اللہ۔ نصارہ اور یہودی دونوں کو، اہل کتاب میں دونوں شامل ہوتے ہیں، قرآن مجید نے ان کی تعریف بھی کی ہے آج پارہ نمبر 3 میں، کہا وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ، कुछ ऐसे अहले किताब भी हैं सुभान अल्लाह इतने अमानतदार होते हैं कि अगर आप उनको किंतार के बराबर भी, बड़े ढेर के बराबर भी उनको अमानतें दो तो उसे वापस लौटाएंगे, इतनी अमानत भी उनके अंदर मौजूद है सुभान अल्लाह। सिर्फ उनकी बुराई नहीं, उनकी खूबियों को भी गिनाया है और उनकी खामियों को भी गिनाया है सुबहान अल्लाह। इस तरीके से मेरे भाइयों, बहनों, बुजुर्गों, दोस्तों, ये पारा 125 आयतों का ऐसे खत्म होता है। ये सरसरी तौर पर कुछ तफसीर थी, मैंने उसमें भी कुछ अहम अहम चीजों को मैंने छेड़ा है। चलिए अब जो अहम बातें हैं इस पूरे पारे के अंदर, कुछ अहम चीजें हैं जिसे मैंने नोट की हैं आपको बताने के लिए, उस पर हम अपनी गुफ्तगू को इंशाअल्लाह तबारक व तआला शुरू करते हैं। और वो अहम चीजें, सबसे पहले तफजील अंबिया से हम अपनी बात का आगाज करते हैं। तफजील अंबिया, एक नबी की फजीलत दूसरे नबी पर है, एक नबी को दूसरे नबी पर कैसे फजीलत हासिल है, आयत में एक मरतबा और आपके सामने पढ़ता हूं और उसमें जो चीजें मुझे बतानी है इंशाअल्लाह तबारक व तआला। मेरे सामने इब्ने कसीर है, मेरे सामने अहसनुल बयान है, मेरे सामने और भी तफासीर मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह। उससे एक मुख्तसर एक खाका मैं आप भाइयों और बहनों के सामने इंशाअल्लाह पेश करना चाहता हूं। तिलकर रुसुल फद्दलना बादहुम अला बाद, अल्लाह तबारक व तआला का कलाम देखिए और उसका माना समझने की कोशिश कीजिए। ये अंबिया हैं, हमने एक को दूसरे पर फजीलत दी है, उनमें से कुछ
कुछ अंबिया ऐसे हैं जो जिनसे अल्लाह ने बात किया है और कुछ अंबिया ऐसे हैं जिनके दर्जात को अल्लाह ने बुलंद किया है, और हमने ईसा इब्ने मरियम को वाज़े और खुली निशानियां दी और उनको रूहुल कुदस के जरिए से हमने उनकी ताईद की, हमने उनकी मदद की। सुभान अल्लाह, एक नबी को दूसरे नबी पर फजीलत है, अल्हम्दुलिल्लाह, यकीनन फजीलत है, यकीनन फजीलत। हमारा यह ईमान है, 1 लाख से ज्यादा अंबिया इस दुनिया में आए हैं, 1 लाख से ज्यादा। एक हदीस है, आइंदा आएगी, 1,24,000 ये लफ्ज हदीस के अंदर आता है, मैंने जो इब्ने कसीर में देखा और उसकी तहकीक जो उलमाए हदीस ने की, उन्होंने कहा है कि यह हदीस सही नहीं है, उन्होंने कहा कि यह हदीस दुरुस्त नहीं है। इसलिए मैं ये लफ्ज कह रहा हूं कि आगे पीछे तादाद 1,24,000 से आगे पीछे करीब करीब तादाद सुभान अल्लाह अल्लाह तबारक व तआला ने जो भेजा है उसमें से अंबिया अलैहिस्सलाम की बड़ी तादाद है। रसूल कहते हैं उसमें 300 थे, सुभान अल्लाह, कितने रसूल कहते हैं उसमें 300 थे, अल्लाह अकबर। नबियों की तादाद बता रहा था आपके सामने, नबियों की तादाद 1 लाख से जायद कमोबेश हो सकती है। उसके ताल्लुक से जो अहादीस नबियों की तादाद के ताल्लुक से आई हैं, उन हदीसों के ताल्लुक से उलमाए किराम ने यह लफ्ज जिक्र किया है। जैसे हजरत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस है और उसके ताल्लुक से जो इब्न हिब्बान के अंदर मौजूद है, उसमें एक शख्स इब्राहिम बिन हिशाम, उनके बारे में कहा था कि कद्दाब और वो आदमी जो है सही नहीं थे, इसलिए उस हदीस को ज़ईफ करार दिया गया है। मगर एक और हदीस है जो अबू उमामा की है, क़ाल क़ुल्तु या नबी अल्लाह, अबू उमामा उमामा कहते हैं कि मैंने कहा ऐ अल्लाह के रसूल, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कमिल अम्बिया, अम्बिया कितने थे? क़ाल मियतु अल्फ व अरबातुन व इश्रून अल्फन, कहते हैं कि 1 लाख, मियतु अल्फ व अरबातुन व इश्रून अल्फन, और 24,000 थे। من ذلك 315 جمن غفير, और रसूलों की तादाद 315 थी, इसमें 15 कहा गया है, 315 थी। मगर इस हदीस को भी ज़ईफ करार दिया गया है। इस हदीस को इब्ने हजर अस्कलानी रहमतुल्लाहि अलैह ने ज़ईफ करार दिया, और साथ में एक लफ्ज़ मुहद्दिसीन ने इसके बारे में लिखा, इल्ला अन्न अल हदीथ बिज़िक्र अदद अर-रुसुल सहीहुन लिअन्न लहू اسناد اخر صحيحا وفيه عدد الرسل 313 وليس فيه ذكر عدد العدد ذكر عدد الانبياء اخرجه الطبراني في الكبير وفي الاوسط من طريق ابي سلام من عن ابي امامه به واسناده الصحيح والصحاح الحافظ ابن كثير في البدايه والنهايه على شرط مسلم। जो मैंने पढ़ा है तेजी के साथ आप भाइयों के सामने, इसमें इतना तो वाज़ह है कि रसूलों की तादाद सही है यह बताया जाता है। 1 लाख से आगे पीछे कमो बेच रहे होंगे, मगर 313 रसूलों की जो तादाद है उसको सही करार दिया गया है, और अला शर्ती मुस्लिम उसको कहा गया है अहले इल्म हजरात ने। बहरहाल जितने भी रसूल हैं, अंबिया अलैहिस्सलाम की एक बड़ी तादाद, उसके बाद उनमें से रसूलों की तादाद, उनमें से उलुल आजम जो पैगंबर हैं, रसूलों में भी उलुल आजम जो पैगंबर हैं, 5 पैगंबरों का नाम कहा जाता है। फसबिर कमा सबर उलुल आजम मिन अर-रुसुल वला तस्तअजिल लहुम, जो कुरान मजीद की सूरह अहकाफ की आयत है, सबर कीजिए जैसे उलुल आजम पैगंबरों ने सबर किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिसाल दे के समझाया जा रहा है, कमा सबर उलुल आजम मिन अर-रुसुल, ये कौन है? इनकी तादाद सूरह अहजाब में इस तरीके से बताई गई है, वइज़ अख़ज़ना मिनका व मिन नूहिम व इब्राहीम व मूसा व ईसा बिन मरियम। सुभान अल्लाह, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत नूह अलैहिस्सलाम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम। मोहतरम नाज़रीन हजरात, बुजुर्गों, दोस्तों, ये सारे नबियों में, ये सारे रसूलों के अंदर हमारा ये ईमान है, हमारा ये अकीदा है, सबसे अफजल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हम ये अकीदा रखते हैं। इस आयत की रोशनी में 250 पर 3 नंबर की आयत सूरह बकरा और पहली आयत पारा नंबर 3 की, हमारा ये अकीदा है शाफी महशर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हमारा ये अकीदा है साकी कौसर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हमारा ये अकीदा है सुभान अल्लाह कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो सारी चीज़ें दी गई जो गुज़िश्ता नबियों को नहीं दी गई। उनमें से सारी चीज़ों से मुराद वो हदीस में तुम्हारे सामने पढ़ देता हूँ। खुद नबी ने कहा उती तो खमसन, मुझे 5 ऐसी चीज़ें दी गई हैं जो पहले नबियों को नहीं दी गई। सुभान अल्लाह, हमारा ये अकीदा है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामुल अंबिया हैं, सारे नबियों के इमाम हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहिब मेराज हैं, सिदरतुल मुंतहा के आगे अल्लाह तबारक व तआला ने आपको बुलाया है। ये सारी बातें अपनी जगह पे दुरुस्त हैं, सही हैं, हमारा ये अकीदा है अल्हम्दुलिल्लाह। मगर एक हदीस जिसे अल्लामा इब्ने कसीर रहमतुल्लाहि अलैह ने पेश की है, उसे इसके साथ मिला के सुन लीजिएगा। सही बुखारी और सही मुस्लिम दोनों में यह हदीस अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है। सही बुखारी 3408 और 3200
14 सही बुखारी के अंदर, और सही मुस्लिम 2370 पर 3 हदीस का नंबर है, सुभान अल्लाह। ये दोनों में ये हदीस मौजूद है इन लफ्जों के साथ। अन अबी हुरैरा, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन रावी हदीस हैं, قال استب رجل من المسلمين ورجل من اليهود, एक यहूदी आदमी और एक मुसलमान, इन दोनों के बीच में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में आपस में तू तू मैं हो गई, आपस में तू तू मैं हो गई। فقال اليهودي في فقال اليهودي في قسم يقسمه, तो यहूदी ने कसम खाई, बातचीत करते करते कसम खा ली, ला वल्लज़ी इस्तफा मूसा अलल आलमीन, क्या कसम थी उसकी, ला वल्लज़ी इस्तफा मूसा अलल आलमीन, नहीं, कसम उस अल्लाह की जिसने मूसा को सारे जहां वालों पर मुंतखब किया है, चुन लिया है। सुभान अल्लाह, फरफा अल मुस्लिम यदहु, मुसलमान ने अपना हाथ उठाया, फलतमा बिहा वजहल यहूदी, और यहूदी के चेहरे पर एक जन्नाटेदार तमाचा मार दिया, फलतमा बिहा वजहल यहूदी फकल, और मुसलमान ने यह कहा, अय खबीस, अय खबीस वाला मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो कहता है कि सारे आलम पर मूसा को अल्लाह ने मुंतखब कर लिया, क्या मोहम्मद पर भी मूसा की फजीलत है। फजा अल यहूदी, तो ये कहकर उसने गुस्से में तमाचा मार दिया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हमारे भी दिल में है और हर इंसान के दिल में होनी चाहिए, उसके बगैर एक मुसलमान कामिल मोमिन हो ही नहीं सकता है, हब्बे रसूल के बगैर। अब ये दोनों का झगड़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, फजा अल यहूदी इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फश्तका, यहूदी ने आकर अल्लाह के रसूल से शिकायत की, अल मुस्लिम के इस मुसलमान ने मेरे साथ ये सलूक किया है। फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त में यह हदीस बयान फरमाई, ला तुफ़ज़िलूनी अलल अंबिया, नबियों पर मुझे फजीलत ना दो, फ़इन्न नासा युसअकून यौमल क़ियामा, इसलिए कि रोज़े क़ियामत सारे लोग जिनको बेहोश कर दिया जाएगा, फ़अकून अव्वल मन युफ़ीक, सबसे पहले होश में आने वाला मैं रहूँगा, فأجد موسى باطشا بقائمة العرش, حضرت موسى کو میں دیکھوں گا کہ وہ عرش کو پکڑے ہوئے ہیں, سبحان اللہ, بقائمة العرش, عرش کو تھامے ہوئے ہیں, فلا ادری افاق قبلی, مجھے نہیں معلوم کہ مجھ سے پہلے ان کو افاقہ مل گیا, ام جوزیا بساقت التور, یا تور پر جو انہیں بے ہوش کر دیا گیا تھا اس کے بدلے میں انہیں جو سور پھونکا جائے گا اس سے بچا لیا گیا ہے, فلا تفضلونی علی الانبیاء, مجھے نبیوں پر فضیلت نہ دو, وفی روایت لا تفضلو بین الانبیاء, ایک اور روایت میں ہے نبیوں کے بیچ میں مجھے فضیلت نہ دو۔ قرآن مجید کہتا ہے ایک نبی کو دوسرے نبی پر فضیلت ہے, اور دوسری بہت ساری احادیث ہیں جس میں خود نبی نے کہا ہے کہ انا سید ولد آدم ولا فخر, کہ میں نبیوں میں, میں آدم کے سارے بچوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے سردار بنایا ہے, اس میں کوئی فخر نہیں ہے۔ ایک اور حدیث میں نبی نے یہ بھی فرمایا ہے, انا اول من ينشق عنه القبر يوم القيامة, میں سب سے پہلا آدمی رہوں گا قبر کھول کر جسے باہر نکالا جائے گا۔ سبحان اللہ, یہ نبی کی فضیلت ہے ایک طرف قرآن اور حدیث میں, اور ایک طرف یہ حدیث بخاری کا نمبر مسلم کا نمبر میں نے آپ کے سامنے دیا ہے۔ ان دونوں میں تطبیق کیسے دینا ہے, پانچ باتیں علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے ہمیں سکھانے کے لیے بیان کی ہیں, پانچ باتیں علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے ہمیں سکھانے کے لیے بیان کی ہیں۔ پہلی بات, ان ھذا کان قبل ان یعلم بالتفضیل, سبحان اللہ, کہتے ہیں کہ یہ تفضیل کا حکم آنے سے پہلے والی بات ہے۔ علماء کہتے ہیں وفی ھذا نظر, نہیں, یہ بات محل نظر ہے, سمجھ میں آنے والی نہیں ہے۔ دوسری بات, علامہ ابن کثیر کہتے ہیں ان ھذا قالہ من باب الہضم والتواضع, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تواضعاً یہ بات کہا ہے, آپ بڑے ہیں مگر اس کے باوجود بھی آپ نے اپنے آپ کو چھوٹا کر کے دکھایا ہے, تواضع کر کے دکھایا ھے۔ تیسری بات ابن کثیر یہ کہتے ھیں ان ھذا نہی عن التبدیل فی مثل ھذہ الحال التی تحاکم فیھا عند التقاسم والتشاجر, کہتے ہیں کہ لڑائی کے وقت میں ایسا نہیں کرنا چاہیے, اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ لڑائی کی بات نہیں ہے کہ ایک دوسرے کو فضیلت میں آپ پیش کریں۔ چوتھی بات, بہت بڑی بات ہے, بہت بڑی بات, اس چوتھی بات کے لیے ابن کثیر رحمہ اللہ نے بھی کہا ہے اس چوتھی بات کو, اور دیگر علماء اکرام نے بھی اس پر بڑی اہمیت سے روشنی ڈالی ہے, بڑی اہمیت سے روشنی ڈالی ہے۔ سبحان اللہ, حافظ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے فتح القدیر کے اندر بھی اس کے بارے میں کہا ہے, میں دونوں کی باتیں ملا کر تمہارے سامنے کہتا ہوں, نبیوں کی جب بات, ایک نبی اور دوسرے نبی کی جب بات آتی ہے, سبحان اللہ, چوتھی بات ابن کثیر پیش کرتے ہیں, لا تفضلوا بمجرد الآراء والمعصیہ, صرف اپنے آرا کی بنیاد پر, والعصبیہ, معاف کیجیے, والعصبیہ, لا تفضلوا بمجرد الآرا والعصبیہ, عصبیت کی بنیاد پر, صرف اپنی رائے کی بنیاد پر, اپنی سوچ کی بنیاد پر مجھے فضیلت نہ دو۔ اللہ اکبر, کتنی بڑی بات ہے,
कितनी बड़ी बात है, उसके मन में आ रहा है वो कहता जा रहा है, इसके मन में आ रहा है ये कहता जा रहा है। वही जो मुस्तवी अर्श था जी, वही जो मुस्तवी अर्श था, मुजतबा होकर उतर पड़ा है मदीने में मुस्तफा होकर। हाँ ये कहते हैं, ये कहते हैं नबी की फजीलत में यही मिला है तुम्हें। वही जो मुस्तवी अर्श था मुजतबा होकर उतर पड़ा है मदीने में मुस्तफा होकर, यानी अल्लाह ही रसूल है, रसूल ही अल्लाह है। यह अकीदा, इस अकीदे के साथ रहमत का, रहमत की उम्मीद रखते हैं अल्लाह रब्बे जुल जलाल से। रब को जो है वह रब, रब्बुन व इन तनज्जल वल अब्द अब्दुन व इन तरफा, ये अकीदा है। रब रब होता है गरचे कि वह आसमान दुनिया पर भी नुजुल फरमा ले, और बंदा बंदा होता है गरचे कि वह आसमान पर चढ़ भी जाए। वल अब्द अब्दुन व इन तरफा, सुभान अल्लाह। अकीदे सही कीजिए। ये जो तीस चौथी बात है, मुजर्रद आरा, सिर्फ आरा और असबियत की बुनियाद पर, असबियत की बुनियाद पर, आरा और असबियत की बुनियाद पर मुझे फजीलत ना दो। इब्ने हजर ने क्या कहा सुन लीजिए। قال العلماء في نهيه عن التفضيل, उलमा कहते हैं तफजील जो मना किया है, क्यों? بين الانبياء انما نهي عن ذلك من يقوله برايه لا من يقوله بدليله, उसके लिए मना है जो अपनी राय से कहता है, मोहब्बत में आकर जो जबान में आ रहा है, कहा जा रहा है, कहता जा रहा है, कहता जा रहा है, वो मना है। दलील जहां मौजूद है उसकी बुनियाद पर अगर कोई फजीलत देता है तो वो मना नहीं है। औ मैं यकूलहु बिहैथु युद्दी इला तनकीसिल मफ़ज़ूल, या किसी नबी को गिराने के लिए कहा जाए, किसी नबी को गिराने के लिए, वो जायज नहीं है, वो मना किया गया है। पांचवी बात जिसे अल्लामा इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अली ने पेश किया है तफजील के सिलसिले में, नबियों को फजीलत जो आपको हदीस और आयत को जिन्होंने ये कंपेयर किया है, दोनों में तत्बीक देने की कोशिश की है, लैस मकामु तफजील इलैकुम, वही बात है जिसे इब्ने हजर ने भी कहा है कि फजीलत देने का जो क्रेडिट है, जो जो ये है, तुम्हारे हाथ में नहीं है। किसे? लैस मकामु तफजील इलैकुम, तुम नहीं दे सकते फजीलत। व इन्नमा हुवा इलल्लाह अज़्ज़ा व जल, वो अल्लाह तबारक व तआला का हक है। वालेकुमुल इनकियाद व तस्लीम लहु वल ईमान बिही, तुम्हारे ऊपर जमीन जरूरी है कि तुम उसकी इताअत करो, उसे तस्लीम करो, उस पर ईमान लेकर के आओ। ये इब्ने कसीर रहमतुल्लाह, बहुत बेहतरीन बात अल्लामा इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने एक नबी को दूसरे नबी पर फजीलत देने के सिलसिले में कहा है। जहां तक इस आयत से इबरत, इसलिए कि कुरान मजीद की आयतों से, ये तो मैं अहकामात मैंने बताए, तत्बीख मैंने तुम्हारे सामने बताई, इबरत की जहां तक बात आती है, सुभान अल्लाह, इबरत में क्या क्या इबरत में इस आयत से निकल कर आती है, वो बड़ी बात है मेरे भाई, बड़ी बात है। इबरत यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो मकाम दिया जाए जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम खुद नबी ने बताया है। अल्लाहु अकबर, खुद नबी ने बताया है, खुद नबी ने कई मरतबा कहा, कई मरतबा कहा इय्याकुम वल गुलू, गुलू मत करो भाई, गुलू मत करो। और खुद नबी ने अपने बारे में सुभान अल्लाह बार बार ये कहा है कि मुझे वो मकाम दो जो मेरा मकाम है। ईसाइयों ने ईसा अलैहि सलाम को बढ़ाते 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 रब का बेटा बना दिया है। ला तुतरूनी कमा अतरतिन नसारा, ये लफ्ज है नबी का, ला तुतरूनी कमा अतरतिन, मुझे चढ़ाओ नहीं, इतना उठाओ नहीं। बहुत जो दलील से साबित है उतनी बात करो। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि, कहां उम्मत खो गई है? जबानी दावे, इश्क रसूल, मोहब्बत रसूल, सारे दावे खोखले हैं उम्मत के आज, सारे दावे खोखले। क्यों? इसलिए कि जब नबी की बात आती है ये सारे दावे खोखले हो जाते हैं, सारे दावे खोखले हो जाते हैं। जबान से मोहब्बत मोहब्बत मोहब्बत, सिर्फ कोई भी कह देगा मोहब्बत के लिए। असली मोहब्बत यह है, इस आयत को मिला लीजिए उस आयत के साथ, आले इमरान की 30 पर एक नंबर किया है, जो आयतुल इम्तिहान है सुभान अल्लाह, जिसके बारे में खुद अल्लामा इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अली ने यह लफ्ज पेश किया है। इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अली का यह लफ्ज उस आयत के ताल्लुक से है कि अल्हम्दुलिल्लाह, वही लफ्ज तुम्हारे सामने मैं पढ़ना मुनासिब समझता हूं। कितना बड़ा लफ्ज इब्ने कसीर कहते हैं, हाज़िहिल आयतुल करीमा हाकिमतुन अला मन कुल्ली अला कुल्ल मन इद्दा मोहब्बत अल्लाह, यह आयत करीमा हाकिमा है, फैसला करने वाली है हर उस इंसान के लिए जो अल्लाह की मोहब्बत का दावा करता है। वलैसा हुवा अला तरीकतिल मुहम्मदिया, मगर उसका तरीका मोहम्मदी नहीं है, वो तरीके मोहम्मदी पे नहीं है। फइन्नहु काज़िबुन फी दावाहु, उसका दावा झूठा है। फी नफ्सिल अमर हत्ता यत्तबिअ शरअल मुहम्मदी, यहां तक कि वो शरअ मोहम्मदी की इत्तिबा करे, वो दीन नबवी और दीन नबवी की इत्तिबा करे। किसमें इत्तिबा करे?
किसमें इत्तिबा करें? सिर्फ तब्दील अंबिया, मैंने दोनों आयतों को मिला लिया है, आज ही के बारे में ये भी मौजूद है और ये भी, मैंने दोनों को मिला लिया है। सुभान अल्लाह, किसमें इत्तिबा करें? अल्लाह के रसूल सल्लम की, फी जमीई अक्वालिही, जबान से निकलने वाले हर लफ्ज में नबी की इत्तिबा करें। क्या मेरे नबी ने ऐसे कहा था? मेरे नबी कैसे बात करते थे? मेरे नबी दूसरों का दिल दुखाते थे? मेरे नबी दूसरों पे कुफर के फतवे लगाते थे? कैसे? फी जमीए अकवाली ही, और हर फेल में, हरकतों में नबी की इत्तिबा हो, और अहवाल फी हर हाल में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा हो, जिससे कि नबी ने खुद कहा, मन आमिल आमलन लैसा अलैहि अमरुना फहुवा रद्दुन। असल मोहब्बत ये है मेरे भाई, और एक चीज बोलकर बात आगे लेकर जाना इंशाल्लाह मैं मुनासिब समझता हूँ। इंशाअल्लाह तबारक व तआला, अल्लाह तबारक व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इमाम बनाया है। अल्लाह तबारक व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इमाम बनाया है। इमाम किसका बनाया है? नबियों का इमाम बनाया है। अल्लाह के रसूल खुद कहते हैं सही मुस्लिम बाबु किताब अल ईमान, फिर उसी तरीके से बाबु जिक्र अल मसीह इब्न मरियम वल मसीह अद्दज्जाल, इस बाब के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह लफ्ज बताया है। फहानत इस्सला, लंबी हदीस है, मैं उतना जितना पढ़ना चाहता हूँ उतना काफ़ी है, जो महल इस्तिशहाद के लिए है। फहानत इस्सला, नमाज का वक्त हो गया, फअमम मैंने सबकी इमामत की, मैंने सबकी इमामत की, देखिए कितना अच्छा है। फलम्मा फरगतु मिनस्सला, जब मैं नमाज से फारिग हो गया, कौला काइल, किसी ने मुझसे कहा, या मोहम्मद हादा मालिक, ऐ मोहम्मद ये मालिक है। कौन मालिक? साहिबुन नार, जहन्नम में जो जिम्मेदार फरिश्ता है, जहन्नम पूरी जहन्नम का जो जिम्मेदार है, साहिबुन नार। फसल्लिम अलैहि, अल्लाह के नबी इनको सलाम कीजिए। मेराज के टाइम वक्त का वाकिया है, नबी कहते हैं फलतफत्तु इलैहि, मैं पलटा था कि मैं उन्हें सलाम करूं। क्या बारीकी बात है। फबदअनी बिस्सलाम, मेरे सलाम करने से पहले उन्होंने मुझे सलाम कर दिया। ये पूरी हदीस, लंबी हदीस है। मैंने इस तफजील के मौके पर इस हदीस को इसलिए कोट किया है, जो सही मुस्लिम की है, किताबुल ईमान की हदीस है, मैंने इसलिए कोट किया है मेरे भाइयों, मेरी बहनों, बुजुर्गों, दोस्तों, अल्लाह के नबी को अल्लाह ने इमाम बनाया है, इमाम बनाया है। आज हमारी मिसाल क्या है? हम जवानी दावे तफजील, ये फजीलत, ये फजीलत बयान, जब बात आती है भाई सारे इमामों को बाजू रखो, और नबी को जो हकीकत में अल्लाह ने जिसको इमाम बनाया है उसको अपना इमाम बना लो। अकीदे में भी नबी इमाम रहेंगे इंशाअल्लाह ताला, अमल में भी नबी इमाम रहेंगे इंशाअल्लाह तबारक व ताला। नमाज, रोजा, जकात, हज, उठना बैठना, सोना खाना पीना, हमारा चलना फिरना, कारोबार तिजारत, सब में इमाम नबी हैं, अल्लाहु अकबर। और साथ में तज़किए नफ्स में भी इमाम नबी ही रहेंगे, अखलाक में भी इमाम नबी ही रहेंगे। यहां हालत क्या है? फिक्र में इमाम अलग हैं, तज़किए नफ्स में इमाम अलग हैं, अकीदे में इमाम अलग हैं, तब्दील अंबिया के अंदर इस चीज को जहन में रखिए मेरे भाइयों, मेरी बहनों। जी हकीकत में यही फजीलत है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कि हम आपकी बातों को माने, अकवाल में, अफ़ाल में, सुभान अल्लाह, हमारी हर चीज के अंदर, हरकत में, हर चीज में हम नबी की इत्तिबा करें। यही हकीकत में फजीलत है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों, अल्हम्दुलिल्लाह इस तब्दील अंबिया के बाद, जैसे मैंने सरसरी तौर पर जब मैंने खुलासा किया था, मैंने कहा इसके बाद 250 पर 5 नंबर की जो आयत करीमा है, इसमें आयतल कुर्सी मौजूद है। अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला ताखुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहु मा फिस समावाति वमा फिल अर्ض मन दल्लज़ी यशफ़ऊ इंदहु इल्ला बिइज़्निही यअलमु मा बैना अयदीहिम वमा खल्फहुम वला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शा وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم। वो अल्लाह, उसके सिवा कोई सच्चा माबूद नहीं है। अल्लाह ला इलाहा इल्ला हु अल हय्युल क़य्यूम, जिंदा है, सबको संभाले हुए है, अल क़य्यूम, सबको संभाले हुए। ला ताखुज़ुहु सिनतुन वला नौम, ना उसे ऊंग आती है ना उसे नींद आती है। लहू मा फिस समावाति वमा फिल अर्द, जो कुछ आसमानों में और जो कुछ जमीन में है सब उसी का है। मन दल्लज़ी यशफ़ऊ इंदहु इल्ला बिइज़्निही, कौन है जो उसके सामने उसकी इजाजत के बगैर सिफारिश कर सके। यअलमु मा बैना अयदीहिम वमा खल्फहुम, वो जानता है जो कुछ लोगों के सामने है और जो कुछ उनके पीछे है। वला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शा, और वो उसके इल्म में से किसी चीज को अपने इहाते में नहीं ला सकते सिवाय उस बात के जो खुद अल्लाह चाहे। वसिअ कुर्सीयुहु समावाति वल अर्द, उसकी कुर्सी ने आसमानों और जमीन को घेर के रखा है। क्या बात है। وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا, और उसे उन दोनों की हिफाजत थकाती नहीं। وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ, सुबहानअल्लाह, वो बलंतर, निहायत अजमत वाला है।
वो बलंतर निहायत आजमत। मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों, ये एक आयत करीमा। इस आयत की जहां तक फजीलत है, मैंने आयत पढ़ी और आयत का मैंने तर्जमा आप भाइयों के सामने किया है। जहां तक फजीलत है आयत करीमा की, बहुत सारी अहादीस हैं इस आयत की फजीलत के ताल्लुक से। मैं चार बातें आप भाइयों के सामने मुख्तसरन आयतल कुर्सी के ताल्लुक से बताऊंगा, और मैंने तर्जमा किया है, फिर उसके बाद ये आयत के अंदर क्या माना पाया जाता है मुख्तसर इंशाल्लाह हम मालूम करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले जो हदीस मौजूद है, मुसनद अहमद और सही मुस्लिम की हदीस है, हजरत इब्ने काब कहते हैं, इब्ने काब से मुराद बहुत सारे हैं, उबै इब्ने काब कहते हैं, अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सअलहु, आपने उनसे सवाल किया, किनसे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उबै इब्ने काब से पूछा, अय्यतु आयतिन फी किताबिल्लाह अअज़म, अल्लाह की किताब में सबसे बड़ी आयत कौन सी है। उबै इब्ने काब जवाब दे रहे हैं, قال الله ورسوله اعلم। उबै इब्ने काब का जो जवाब है, अल्लाह और उसके रसूल बेहतर जानते हैं, अल्लाह और उसके रसूल बेहतर जानते हैं। फरद्ददहा मिरारन, बार बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे दोहराया, बार बार आपने पूछा। थुम्मा قال उबै, फिर उबै इब्ने काब रदी अल्लाह तआला अन्हु ने जवाब दिया, आयतुल कुर्सी, अल्लाह के रसूल सल्लम, सबसे बड़ी आयत, आज़म अज़ीम आयत कुरान मजीद की जो है वह आयतुल कुर्सी है। सुबहान अल्लाह। कौल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, लिया निकल इल्म अबुल मुंजिर, इल्म तुम्हें मुबारक हो ए अबुल मुंजिर, मुबारकबादी दी आपने। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है सिखाने का, सवाल करना, बार बार सवाल करना, फिर जब जब सही जवाब आता है तो सामने के साइल को दुआ देना, सामने के साइल को मुबारकबादी देना, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका रहा है। आपने अय्यतु आयतिन फी किताबिल्लाह आज़म पूछा, फिर उसके बाद खुद नबी करीम सल्लम जवाब, सही जवाब आने पर कहते हैं, लिया निकल इल्म अबुल मुंदिर, ए अबुल मुंजिर, उबै इब्ने काब की कुनी है, ए अबुल मुंजिर, तुम्हारे लिए तुम्हें इल्म मुबारक हो, वल्लज़ी नफ्सी बियदिह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, कसम है उस अल्लाह की जिसके हाथ में मेरी जान है, इन्नलहा लिसानन व शफतैन, आयतुल कुर्सी की एक जबान होगी, आयतल कुर्सी की दो होंठ होंगे, तो कद्दिसुल मलिक عند ساق العرش, अर्श के सामने, अर्श के पास आयतल कुर्सी अल्लाह की तस्बीह बयान कर रही होगी, अल्लाह की बड़ाई बयान कर रही होगी। वक़द रवाहु मुस्लिम, और इस हदीस को इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाहि अलैह ने भी बयान किया है, इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह ने भी बयान किया है, दोनों मुहद्दिसीन ने, अल्फाज आगे पीछे हैं, दोनों मुहद्दिसीन ने इस हदीस को बयान किया। इमाम मुस्लिम का जो हदीस का नंबर है 810 हदीस का नंबर है। पहली फजीलत, जैसे मैंने आपके सामने कहा, पहली फजीलत आयतल कुर्सी की हमारे सामने ये निकल कर आई है कि आयतल कुर्सी को कुरान मजीद की सबसे बड़ी अजीम आयत सुभान अल्लाह होने का शर्फ अल्हम्दुलिल्लाह हासिल है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शर्फ दिया है। दूसरी बात आयतल कुर्सी के ताल्लुक से जो दूसरी बात बताई जाती है, जो इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि अलैह ने तीन जगह पर इस हदीस को अपनी सही में पेश किया है, पहली जगह 5010, 2311, 3270 पर पांच, तीन अलग अलग मकामात पर इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि अलैह ने इस हदीस को पेश किया है। रावी हदीस हजरत खुद अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु हैं, मोहम्मद बिन सीरीन, अन मोहम्मद बिन सीरीन अन अबी हुरैरा रजी अल्लाह अन قال وكلني رسول الله, लफ्ज कैसा है, وكلني رسول الله صلى الله عليه وسلم بحفظ زكاه رمضان, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे रमजान की जकात, ठीक है, लफ्ज सुनिएगा हदीस का लफ्ज, वक्कलनी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिहिफ्ज़ ज़कात रमज़ान, रमज़ान के महीने में जो ज़कात आती है उसकी हिफाजत के लिए मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकर्रर किया। अबू हुरैरा कहते हैं रज़ी अल्लाह अन्हु, फ़आतानी आतिन, एक आने वाला आया, फ़जअल यख्तु मिन अत्ताम, जो ग़िज़ा रखी हुई थी उसमें से उसने कुछ ले लिया, यहसु कहते हैं अपने हाथों से कुछ उसने उठाना शुरू कर दिया, फाखस्तुहु, मैंने उसको पकड़ लिया, वकुल्तु, और मैंने उससे कहा, लअरफअन्नका इला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुझे रसूल के पास लेकर जाऊंगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, قال, तो उसने जो है अब गुजारिश करना शुरू किया, इन्नी मोहताज, मैं बड़ा मजबूर हूँ, वअलैया अयाल, मेरे बच्चे भी हैं, वली हाजतुन शदीदा, और मुझे बहुत सख्त ज़रूरत है, قال فخليت عنه, सहाबा रहम दिल होते थे, छोड़ दिए, فخليت عنه فاصبحت, سبحان الله, मैंने छोड़ दिया, فاصبحت, فقال النبي صلى الله عليه وسلم, सुबह जब मैं नबी के पास आया,
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे खुद नबी पूछ रहे हैं, या अबा हुरैरा मा फअल असीरु कल बारिहा, अय अबू हुरैरा रात का जो कैदी था क्या हुआ उसके बारे में। قال میں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شکا حاجتا شدیدتا وعیالا فرحمته وخلیت سبیلہ, بڑی شکایت کی اس نے, رحم بہت اس نے جو ہے اپنے بچوں کا واسطہ دیا, میں نے رحم کیا, میں نے چھوڑ دیا۔ اللہ کے نبی نے کہا اما انہ قد کذب سیعود, اس نے جھوٹ کہا ہے کل پھر آئے گا دیکھو۔ ایسے تین دن ہوا, سبحان اللہ, میں مختصر کرتا ہوں, حدیث پونے صفحے کی ہے, تین دن ایسا ہوا۔ تیسرے دن جب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو پکڑا تو اس نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا دعنی اعلمک کلمات, مجھے چھوڑ دیجئے میں کچھ کلمات تمہیں سکھاتا ہوں, ینفعک اللہ بها, اللہ تمہیں اس سے نفع پہنچائے گا۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں مجھے سکھاؤ کون سے کلمات ہیں, تو شیطان وہ کہہ رہا ہے جو آنے والا ہے, وہ کہہ رہا ہے اذا اویت الى فراشک فقرا آیت الکرسی, جب تم اپنے بستر پر جاؤ تو آیت الکرسی پڑھ لو, حتی تختتم الایہ, پوری آیت ختم کرو, فانک لن یزال علیک من اللہ حافظ, اگر تم ایسا پڑھو گے تو برابر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک نگران تمہارے پاس رہے گا۔ ولا یقربک شیطان حتی تصبح, یہاں شیطان تمہارے قریب نہیں آئے گا صبح تک۔ فخلیت سبیلہ, میں نے صبح میں چھوڑ دیا اس کو۔ فاصبحت, پھر صبح میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی سوال کیا اور میں نے پھر کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زعم انه يعلمني كلمات ينفعني الله ينفعني الله بها فخليت سبيله, اس نے دعویٰ کیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے کلمات مجھے اس نے سکھائے ہیں جس سے مجھے فائدہ, اللہ مجھے فائدہ پہنچائے گا۔ تو نبی نے پوچھا ما ہی, کیا کلمات ہیں وہ؟ قال, تو میں نے, تو حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں قال علی, اس نے مجھ سے کہا اذا اویت الى فراشک, پوری حدیث اس نے کہہ دی۔ اور بعض روایتوں میں یہ بھی ہے سبحان اللہ کہ تمہارے گھر والوں کے بھی قریب نہیں جائے گا۔ وکان احرص شیئا علی الخیر, اور صحابہ کے بارے میں امام بخاری رحمہ اللہ نے جو حدیث پیش کی کہتے ہیں کہ وہ بہت زیادہ خیر کے حریص تھے۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب سنیے۔ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اما انہ صدقک, یقیناً اس نے جو بھی کہا وہ سچ ہے۔ سمجھ رہے ہیں آپ, اس بات کو سمجھیے گا, شیطان نے کہا اور مہر نبی نے لگا دی۔ کوئی بھی کہے اس پہ اگر مہر نبی کی لگ جائے, سٹامپ نبی کا لگ جائے, ہم اسے مانیں گے انشاءاللہ تعالی۔ شیطان نے بھی کہا اما ھذا اما انہ صدقک, یقیناً اس نے سچ کہا, وہ ہوا کذوب, مگر کہنے والا جھوٹا ہے۔ سبحان اللہ, کہنے والا جھوٹا ہے, اللہ اکبر۔ ایک اور روایت میں ہے ذاک الشیطان, وہ کیا تھا؟ شیطان تھا۔ یہ دوسری فضیلت, میں نے پوری حدیث مختصر مختصر کر کے آپ کے سامنے پڑھی ہے۔ مختصر تفسیر میں جامع باتیں ہو جا رہی ہیں, باتیں زیادہ ہو جا رہی ہیں, لیکن ہونے دیجئے۔ یہ دوسری فضیلت کے طور پر ہے کہ رات میں اگر آدمی سوتا ہے, سبحان اللہ, رات میں اگر آدمی سوتا ہے آیت الکرسی پڑھ کر کے, تو پھر شیطان اس کے قریب نہیں آئے گا۔ اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ تیسری فضیلت جو بتائی جاتی ہے آیت الکرسی کے, اور اس کے جو راوی ہیں ابو امامہ ہیں, سبحان اللہ, ابو امامہ کہتے ہیں آیت الکرسی کے اندر یہ دو لفظ ایسے ہیں, اسم اللہ الاعظم, جسے اللہ کے بڑے نام, اسم اللہ الاعظم الذی اذا دعی بہ اجب, ایسے نام ہیں, ان ناموں کے ذریعے سے اگر دعا کیا جائے تو دعا قبول ہوگی۔ اور یہ تین جگہ قرآن میں ہیں, سورۃ البقرہ, آل عمران اور سورۃ طہٰ میں یہ موجود ہیں۔ یہ تیسری بات ہے جو آیت الکرسی کے تعلق سے الحمدللہ بیان کی جاتی ہے۔ طبرانی میں اس کو پیش کیا گیا, سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ میں اس کو پیش کیا گیا ہے۔ چوتھی بات جو میں نے کہا آیت الکرسی کی فضیلت کے تعلق سے آپ بھائیوں کے سامنے پیش کر دوں, اس کے راوی بھی ابو امامہ ہیں۔ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من قرأ دبر صلاۃ مکتوبہ آیت الکرسی لم یمنعہ من دخول الجنۃ الا ان یموت, سبحان اللہ۔ نسائی کی روایت ہے اور صحیح روایت ہے, سبحان اللہ, صحیح روایت ہے الحمدللہ۔ ترجمہ سن لیجئے, جو بھی آدمی اللہ کے نبی فرماتے ہیں فرض نماز کے بعد, یہ ہے نفل نہیں, فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے گا, ہر نماز, ہر فرض نماز کے بعد, اس کے اور جنت کے بیچ میں اگر کوئی چیز رکاوٹ ہے تو وہ موت ہے۔ کتنی بڑی فضیلت ہے آیت الکرسی کی۔ بہت ساری اور بھی فضیلتیں ہیں, میں نے مختصر کر کے چار باتیں آپ بھائیوں کے سامنے آیت الکرسی کے تعلق سے پیش کیے ہیں۔ چونکہ آیت الکرسی ہماری زندگیوں میں اس کا بہت الحمدللہ اثر ہے, اور بہت ہر کسو ناکس, ہر آدمی اسے یاد کرتا ہے, الحمدللہ, یاد کرنا بھی چاہیے۔ ایک بات ذہن میں بٹھا لیجئے گا, اس میں 10 جملے موجود ہیں۔
आयतल कुर्सी के अंदर मुस्तकिल 10 जुमले हैं, 10 अलग अलग जुमले हैं। मैं जुमले तुम्हारे सामने पढ़ता हूँ, सरसरी तौर पे चलता हूँ। अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु, ये पहला सेंटेंस है, पहला जुमला है। नहीं है कोई माबूद बरहक सिवाय अल्लाह तबारक व तआला के। दूसरा जुमला है अल हय्युल कय्यूम, हमेशा जिंदा रहने वाला है और सारे जहां को संभालने वाला है। अल हय्युल कय्यूम, अल्लाहु अकबर, सारे जहां को संभालने वाला। तीसरा जो जुमला है ला ताखुदुहु सिनतुन वला नौम, उसे ना ऊंग आती है और ना उसे नींद आती है। इस तीसरे जुमले के ताल्लुक से अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक हदीस बयान फरमाई है, और हदीस क्या है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम में खड़े होकर चार बातें बयान फरमाई। हजरत अबू मूसा अशअरी कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होकर, सही मुस्लिम की हदीस है, चार बातें नबी ने बयान फरमाई है। अल्लाह के नबी ने कहा इन्नल्लाह अज़्ज़ व जल्ला ला यनाम, अल्लाह तबारक व तआला कभी सोता नहीं है। वला यंबगी लहू अन यनाम, और उसके लिए दुरुस्त भी नहीं है कि वो सोए। यख़फ़िदुल क़िस्त व यरफ़ऊहु, अल्लाह तबारक व तआला जो तराजू है उस तराजू को अल्लाह झुकाता है और उठाता है। सुभान अल्लाह, मीजान को झुकाता है और उठाता है, सुभान अल्लाह। दूसरा युरफाउ इलैहि अमलुल लैल क़बला अमलिन नहार व अमलुन नहार क़बला अमलिल लैल, क्या बात है मेरे भाइयों, क्या बात है। रात का अमल दिन के अमल से पहले और दिन का अमल रात के अमल से पहले अल्लाह तबारक व तआला के पास पहुंचा दिया जाता है, लेट नहीं होता, पहुंचा दिया जाता है। अल्लाहु अकबर, रात का अमल दिन के अमल से हिजाबहु अन्नूर, हिजाबहु अन्नूर व फी रिवायत अबी बकर अन्नार, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। उसका पर्दा, उसका हिजाब नूर है, अबू बकर की रिवायत में है नार है। अल्लाहु अकबर, इसके बाद का लफ्ज मैं आप भाइयों से चाहूंगा आप गौर करें, इस पे गौर करें, सुभान अल्लाह। उसके बाद जो लफ्ज है लौ कशफहु, अगर अल्लाह तबारक व तआला अपना पर्दा हटाए ला हरकत सुबहात वजहिहि मंतहा इलैहि बसरहु मिन खल्क़िहि, सुभान अल्लाह। तर्जुमा यह है अगर वो अपना हिजाब को दूर हटा दे तो उसके चेहरे के अनवार व तजल्लियात से मखलूक में हर वो चीज जल कर राख हो जाएगी जिस पर उसकी नजर पाक पड़ेगी। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। ये तीसरी बात है आयतल कुर्सी के अंदर कि ना उसे ऊंग आती है ना उसे नींद, और उसके तहत एक हदीस जिसे इब्न कतीर ने अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की पेश की, मैंने तर्जमे के साथ आप भाइयों के हवाले किया। चौथी बात लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़, जो कुछ आसमानों में और जमीन में है सब उसका है, सब उसका है। हाँ, ये मेरी प्रॉपर्टी, ये तेरा घर, ये मैं फला मालिक हूँ, ये इतने करोड़ का मालिक है, ये बिलियन सब गया मिट्टी में। जी हाँ, सबका मालिक अल्लाह तबारक व तआला है, अल्लाह तबारक व तआला है, उसी का हमेशा है और हमेशा रहेगा। पांचवी चीज मंजल्लदी यशफाउ इंदहु इल्ला बिइज़्निही, कोई बोलते ना ये सिफारिश कर देंगे, वो सिफारिश कर देंगे, ये बेड़ा पार कर देंगे, कोई खबर के अंदर चादर देकर बाहर पकड़ के कह रहा बच्चा बोल बोल बोल, कुछ होने वाला नहीं है, कुछ होने वाला नहीं है। अल्लाह जिसको परमिशन देगा वही सिफारिश। क्या धमकी है इस आयत में, मंजल्लदी, कौन है, किसकी जुरत जो अल्लाह के पास अल्लाह की इजाजत के बगैर सिफारिश कर दे, और अल्लाह किस किस को इजाजत देगा उसकी तफसील मौजूद है। जी हाँ, मुशरिकीन को दे देगा, बिदातियों को दे देगा अल्लाह ताला इजाजत। जी दुनिया भर में अल्लाह को नाराज करते रहे वो सिफारिश करेंगे अल्लाह के पास खड़े होकर, जो जिंदगी में एक नमाज में नहीं पढ़े वो अल्लाह के पास सिफारिश करेंगे? नहीं, किसको देगा? एक हदीस बताई गई है हदीस शफा के नाम से, सबसे पहला नाम तो नबी का है, खुद नबी ने यह कहा है सुभान अल्लाह, अशफाउ, मैं सिफारिश करूंगा, मुझे परमिशन दी जाएगी अल्हम्दुलिल्लाह। किसी और मौके पर यह चौथी छठवीं बात आयतल कुर्सी में जो है यालमु मा बैना अयदीहिम मा खल्फहुम, सुभान अल्लाह, आगे हर चीज का इल्म अल्लाह को है, हर चीज का है, आगे का भी है, पीछे का भी है, गुजरे हुए का, मुस्तकबिल का, सबका है। सातवीं बात वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शा, इल्म उतना ही मिलेगा जितना अल्लाह चाहेगा। क्या बात है, क्या बात है, इल्म उतना ही मिलेगा जितना अल्लाह चाहेगा। वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शा, अल्लाहु अकबर, अल्लाह अकबर। इसीलिए अल्लाह से दुआ मांगे, भीख मांगे, सुभानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना, अल्लाह पाक है तेरी जात, उतना ही हमें इल्म हो सकता है जितना कि तू हमें सिखाए। सुभानक ला इल्म लना, नहीं है हमारे पास कोई इल्म इल्ला मा अल्लमतना, जो तूने हमें सिखाया है, फरिश्तों की दुआ है। सुभानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना, बहुत बेहतरीन बात है। तकब्बुर ना कीजिएगा इल्म में, गुरूर ना कीजिएगा इल्म में। हाँ जी, याद रखिए हजरत खिजर को, जिन्होंने मूसा से कहा था, एक एक चिड़िया ने ठोंग मारी थी समंदर में, एक खतरा अपने मुंह में लिया, कहा यह खतरा दुनिया का इल्म और दुनिया की सारी मखलूक का इल्म, समंदर अल्लाह का इल्म है। जी हाँ, उतना ही इल्म मिलेगा। अल्लाह हमारे बच्चों को सही माने में आलिम बनाए,
सही माने में अल्लाह ताला जो है आलिम बनाए, दुनिया का भी इल्म दे, दीन का भी इल्म दे, हर वो इल्म दे जिससे दुनिया को नफ़ा पहुँचे और ख़ुद इसे दुनिया और आखिरत में नफ़ा पहुँचे। इसलिए कि नबी ने यही कहा, अल्लाहुम्मा अनफ़अनी बिमा अल्लमतनी व अल्लिमनी मा यनफ़उनी व ज़िदनी इल्मा। यही अल्लाह के रसूल अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल। आठवीं बात, वसीअ कुर्सीयुहु समावाति वल अर्ज़, उसकी कुर्सी आसमानों और ज़मीन से बड़ी है। क्या कुदरत है अल्लाह की, क्या ज़ात है उसकी जी, उसकी कुर्सी आसमानों जमीन, आसमानों और जमीन से भी वसी घेरे हुए है। वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा, और छठ नौवीं बात है, इन दोनों को संभाल, अल्लाह ताला थकता नहीं है इनकी हिफाजत करते हुए, थकान कभी नहीं आती है। और आखिरी बात है, वहुवल अलीयुल अज़ीम, बुलंद है, अली है, आली मर्तबत है, सुभान अल्लाह, अल अज़ीम, बड़ी अजमतों वाला है। ये आयतल कुर्सी का मुख्तसर मैंने जाम नहीं है, एक घंटा दो घंटे बल्कि पता नहीं कितने घंटे, सिर्फ आयतल कुर्सी पर अगर कहा जाए 10 जुमलों पर, आप समझ सकते हैं कितना आप सुन सकते हैं और कहने वाले कितना इस पर कह सकते हैं। मुआज़्ज़ज़ दोस्तों और बुजुर्गों, चलिए पूरा पारा हमारे पास था, दो चीज़ों पर काफ़ी वक्त हमने ले लिया है, सरसरी तौर पर इसके बाद हम जिक्र करते हैं। 5 जगह सूरतुल बकरा में मैंने वादा किया है आपसे, जहाँ पर मुर्दों को जिंदा करने का तस्किरा है, मैं आयत पढ़ता हूँ, आप चक्कर लीजिएगा इंशाअल्लाह तबारक व तआला। वो आयत यह है, वो इत्कुल तुम या मूसा लनुमिन लक हत्ता नरल्लाह जहरतन फाखदतकुम सआइकत व अंतुम तंदुरून। 70 लोग जिनको लेकर हजरत मूसा तूर पर गए थे, वहाँ जाने के बाद उन्होंने ये कह दिया, उस वक्त तक हम ईमान नहीं लाएंगे जब तक कि हम खुद अल्लाह को ना देख लें। नाराज़ हुआ, बिजली गिरी, सब के सब मर गए। तुम बाअसना, फिर खुद अल्लाह कहता है उनकी मौत के बाद अल्लाह ने उन्हें दोबारा जिंदगी, तुम बाअसनाकुम मिन बादी मौतिकुम, मौत के बाद अल्लाह ने दोबारा उन्हें जिंदगी दी। ये पहला किस्सा है जो सूरह बकरा में जिक्र किया गया है। दूसरा किस्सा मैंने पारा नंबर 1 की तफसील में बयान कर दिया है, बकरा खुद कहते हैं भतीजे ने चचा को मार दिया था, वो किस्सा है आयत नंबर 67 के अंदर, इसको बयान किया गया है। चौथा मैंने अल्हम्दुलिल्लाह दूसरे पारे ही में यह भी मैंने कहा है, एक पैगंबर थे और वहां रहने वाले जो लोग थे वो डर के मारे, मौत के डर के मारे या किसी बीमारी के डर के मारे छोड़ के जा रहे थे, दो पहाड़ों के बीच में अल्लाह ने उन्हें मौत दे दिया, फिर अल्लाह ने उन्हें जिंदगी दी, फिर दोबारा अल्लाह ने उन्हें जिंदा किया और बताया तुम किसी से भी बच के भागने की कोशिश करो बच नहीं पाओगे मौत से, मौत और जिंदगी अल्लाह के हाथ में है। ये इस अल्हम्दुलिल्लाह पारा नंबर 2 में है। आयत या अलम तरा इलल आयत अल्हम्दुलिल्लाह मैंने पढ़ी है, दूसरे पारे में मैंने आयत भी पढ़ी है, जरा उसे देख लीजिएगा। और तीसरा और उसके बाद चौथा और पांचवा वाकिया यही है, उज़ैर अलैहिस्सलाम का वाकिया 250 पर 9 नंबर की आयत, और 260वीं आयत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाकिया। ये पांचों वाकियात इस दुनिया में रूनुमा हुए हैं, मुर्दों को जिंदा करने के वाकियात हैं, मेरे और तुम्हारे लिए दलील हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला हमें दोबारा पैदा करेगा। तफसील बड़ी अच्छी है इसकी, मौका मिले तो जरा देखिएगा कैसे उज़ैर को अल्लाह ने दोबारा पैदा किया, हड्डी उसके ऊपर चमड़ा कैसे आया, गोश्त कैसे आया, उसकी तफसील भी अल्हम्दुलिल्लाह पेश की कर दी गई है। 15 आयतें तकरीबन जो मैंने बार बार आप भाइयों के सामने कही, 15 आयतें ऐसी गुजरी हैं जिसमें इन्फाक फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में खर्च करना, इसके बारे में बताया गया है। अल्लाह के रास्ते में खर्च करने की जो आदाब हैं मैं नहीं बोलूंगा, इसलिए कि ये आइंदा भी ये मजमून आने वाला है। 2 बातें इसमें मैं जरूर कहना चाहूंगा, खर्च करने के आदाब में 2 बातें जरूर जहन में रखिए, देने के बाद जतलाइए नहीं, देने के बाद ना जतलाइए। देखिए कुरान क्या कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों, ला तुबतिलू सदकातिकुम बिल मन्नि वल अज़ा, अपने सदकात को जाय ना करो, बातिल ना करो, वेस्ट ना करो, मन और अज़ा के जरिए से। मन कहते हैं एहसान जताकर और तकलीफ देकर, तकलीफ होती है, मैं नहीं होता तो ये नहीं होते, मैं नहीं होता तो ये नहीं पड़ता था, हमारा खानदान नहीं रहता तो ये खानदान नहीं रहता था, एहसान नहीं जतलाना किसी पर। अब हदीस सुन लीजिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, सुभान अल्लाह, हदीस क्या कहती है, सही मुस्लिम की हदीस है और हदीस के रावी अबू ज़र गफ़ारी हैं। क़ाला रसूलुल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लम फरमाते हैं, सलासतुन ला युकल्लिमुहुमुल्लाहु यौमल क़ियामा, याद रखिए इन्फाक करने वाले लोग, याद रखिए 3 लोग ऐसे हैं अल्लाह क़ियामत में ना उनसे बात करेगा, वला यंदुरु इलैहिम, ना अल्लाह उनकी तरफ देखेगा, वला युज़क्कीहिम, और ना अल्लाह उन्हें तज़किया करेगा उनका, फिर जाएंगे कहाँ, अल्लाह देखेगा नहीं तो रहम किससे मांगेंगे, और उनके लिए वलहुम अज़ाबुन अलीम, दर्द देने वाला अज़ाब होगा उनको। पहले नंबर पर नबी फरमा रहे हैं, अलमन्नानु बिमा आता, देकर एहसान जतलाने वाला, देकर एहसान। दूसरे नंबर पर वल मुस्बिलु इज़ारहु, अपना कपड़ा टखने के नीचे लगाकर घूमने वाला, इस्बाल करने वाला, सुभान अल्लाह, सिलाओ पैर,
जहां तक तुम्हारा, और अजीब तमाशा है हमारे नौजवानों का, अजीब तमाशा है। हमारे एक बहुत बड़े आलिम थे, अल्लाह उनको गरीक रहमत करे, अब्दुल मतीन मेमन जूनागढ़ी साहब रहमतुल्लाह अलैह, वो कहा करते थे, उनके ज़माने में कोई आया था, आवारा हूँ आवारा हूँ, सब ने पैंटें काट ली। आज हमारे ज़माने में दोबारा हम देख रहे हैं पेंसिल कटिंग, पेंसिल कटिंग हो गई है, सब टखने के ऊपर पहन रहे हैं, कोई नाचने वाला कोई एक पहनना शुरू कर दिया, हम सब शुरू कर लिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों का कोई हमारे पास एहतराम नहीं। नबी ने इतने इतने साल पहले अल्लाह के रसूल ने कहा, मासफला मिनल काबैन फहुवा फिन्नार, काबैन के नीचे जो लटका रहेगा वो जहन्नम, जहन्नम में जाने दो। कल को कोई दूसरा एक हीरो आएगा, वो नीचे पहनेगा हम नीचे पहनेंगे, वो बेल बॉटम तो हम बेल बॉटम, वो बैगी तो हम बैगी, वो पेंसिल कट तो हम पेंसिल कट, वो लोएस पहनेगा तो हम लोएस पहने, किसके पीछे भाग रहे हैं, किसको मावा मलजा समझे बैठे हैं, किसको अपना हीरो बना बैठे हैं। अल्लाहु अकबर, जिसको हीरो बनाए हैं क़यामत के रोज उसी के साथ रहेंगे, दिमाग में रखिएगा। अल मरउ मा मन अहब्ब, आदमी उसी के साथ रहेगा जिससे मोहब्बत करता। चलिए उनवान मुकम्मल करते हैं। तीसरे नंबर पर जो नबी ने फरमाया, वल मुनफिकु सिलातहु बिल हल्फिल काज़िब, कारोबार करने वाला झूठी कसम खा खा कर, झूठी कसम इत्ताज पड़ा मंजे, इत्ताज पड़े अल्लाह की कसम खा खा कर, जो झूठी कसमें खाकर अपना कारोबार करता है, ऐसे तीन लोगों से अल्लाह ना बात करेगा, ना अल्लाह उनकी तरफ देखेगा, ना उनका तस्किया करेगा, ना और उनके लिए दर्दनाक दर्दनाक अल्लाह अकबर अजाब रखा गया है। और इनफाक बहुत सारी 15 आयतों में मैं दो ही बातें इंशाल्लाह कहूँगा, आइंदा आने वाले पारे में भी इसकी कदर तफसीर मौजूद है। इसके लिए एक बात और है, चोरी आदमी करता है और सदका भी करता है, ये बड़ा मसला है हमारे पास। हराम कमाता है, उल्टी पुल्टी हर्चे आयत दर घसीट, जो भी आता घसीट ले भाई, मारो मर्डर करो, सुपारी लो पैसे कमाओ, लोगों को धमकाओ पैसे कमाओ, हफ्ता उसूली करो, सारे जितने गंदे काम हैं सारे करो, गांजा बेचो, हाँ गांजा बेचो, और पुलिस को अपने हाथ में रख लो, पता नहीं क्या क्या कर सकते हैं सब करो, फिर क्या करो, रमजान में रोजे रखो, सदका खैरात भी करो, सदका खैरात भी करो, हराम माल भी कमाओ, मस्जिद भी बना दो। ऐसे सभी लोगों के लिए, जी हां, एक कुरान की आयत और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस खर्चा करने के बारे में, वला तयम्ममुल खबीथ मिन्हु तुनफिकुन, सुभान अल्लाह, खबीथ जो है, खबीथ मिन्हु जो खर्च करते हो, ला तअदिलु अनिल मालिल हलाल व तक्सिदु इलाल हराम फतजअलु नफकातकुम मिन, ये लफ्ज है इब्न कसीर रहिमहुल्लाह का, हलाल माल जितना है उतना ही खर्चा करो, उतना ही करो, हराम की तरफ मत लेकर जाओ, नहीं, वो तक्सिदु इलल हराम, नहीं, खर्च में हराम मत लेकर आओ, तुम सारी दुनिया में खर्च कर दोगे कुछ होने, इन्नल्लाह तय्यिब ला यक़बलु इल्ला तय्यिब, अल्लाह पाक है और पाक को ही पसंद करता है। और यहां मैं खुल के बोल दूंगा, बीड़ी का कारोबार करने वाले जिंदगियां लोगों की गारत कर चुके हैं, फेफड़े लोगों के खराब हो चुके हैं, मगर ये जो है मस्जिदें बना रहे हैं, मस्जिदें बना रहे हैं, सुभान अल्लाह, नहीं चलेगा मेरे भाई, नहीं चलेगा। हलाल कमाई, हलाल कमाई जरूरी है। एक हदीस उसके थोड़े से टुकड़े तुम्हारे सामने कह दो, इब्ने मसूद हदीस के रावी हैं रज़ियल्लाहु अन्हु, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, हदीस मुसनद अहमद में है और हदीस सुभान अल्लाह हदीस सही भी है, मुसनद अहमद के अंदर भी है और इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस को सही करार दिया है। इन अल्लाह कसम बैनकुम अखलाक़कुम कमा कसम बैनकुम अरज़ाक़कुम, अल्लाह ने तुम्हारे बीच में अखलाक को बांटा है जैसे रिस्क को बांटा है, अल्लाह दुनिया उसको भी देता है जिसे मोहब्बत करता है और जिससे नहीं करता, मगर दीन उसी को देता है जिससे अल्लाह तबारक व तआला मोहब्बत करता है, दीन उसी को देता है जिससे अल्लाह तबारक व तआला मोहब्बत करता है, बड़ी बात है। इसके अंदर एक लफ्ज है, वला युतसद्दकु फीही फयुक्बल मिन, قال ولا يكسب عبد مالا من حرام, पूरी हदीस नहीं पढ़ रहा हूं, आखिरी का हिस्सा पढ़ रहा हूं, आदमी हराम माल कमाए और उसे खर्च करे और यह उम्मीद रखे कि फयुबारक लहू फी, उसमें बरकत होगी और यह कबूल किया जाएगा, नहीं होगा ऐसा, नबी ने कहा ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा, इस हदीस के अंदर साफ लफ्जों में बता दिया गया है। ये इन्फाक के सिलसिले में मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों, बातें बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारी बातें हैं जो मुझे आपके सामने कहनी थी आज। एक बड़ी अहम सूद की आयतें, जैसे मैंने कहा 270 पर 5 से लेकर 70 पर 9 तक सूद की आयतें गुजरी हैं आज की नमाज तरावी के अंदर, इंशाअल्लाह तबारक व तआला आइंदा काफ़ी मकामात पर सूद के बारे में आयतें आ रही हैं, इसलिए मैं वो नहीं कहूँगा। ये एक आयत, आयत नंबर 280, मेरी गुजारिश है इसे ज़रा अहमियत से लें आप भाई, ये आप भाइयों के सामने इंशाल्लाह ये 280 नंबर की आयत मैं पढ़कर कुछ बातों के साथ आज का ये दर्स इंशाअल्लाह तबारक व तआला मैं ख़त्म करना मुनासिब समझता हूँ। 280 नंबर की जो आयत करीमा है वो ये है, व इन काना दू उसरतिन फनज़रतुन इला मैसरा व अन तसद्दकु खैरुन लकुम इन कुंतुम तअलमून, आदमी किसी को कर्ज दिया है, आदमी किसी को कर्ज दिया है
और जिसे कर्ज दिया गया है वो बहुत मजबूर है, कर्ज लेने वाला आदमी हकीकत में मजबूर है। तर्जमा सुन लीजिए, तर्जमा, और अगर तुम्हारा मकरूज तंगदस्त हो, तंगदस्त हो, आसानी तक उसे मोहल्लत दो, जरा पैसा आने तक उसे टाइम दो, और तुम्हारा सदका करना, कर्ज माफ कर देना तुम्हारे लिए बेहतर है, और अगर उसे माफ कर सकते हो तो माफ कर दो। लोग बोलते हैं कौन माफ करता हजरत, कौन माफ करता? सुनो मालदार हजरत, सुनो गौर से, तुम्हारे लिए बहुत बेहतर है अगर तुम इल्म रखते हो। 280 नंबर की आयत है, तुम इल्म रखते तो बड़ा बेहतर था। ये आयत है कुरान मजीद की, और एक हदीस है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा है। इमाम अहमद बिन हम्बल रहिमहुल्लाह इस हदीस के रावी हैं, सुभान अल्लाह। सही बुखारी के अंदर भी इस तरीके की हदीस अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है, वो बाद में मैं कुछ देर के बाद आप भाइयों के सामने पढ़ूंगा। मान लीजिए आज के पूरे दर्स में ये मेरी इल्तिजा है आपसे, ये मेरी गुजारिश है आपसे, मैंने मजबूरों को देखा है फांसी लगाते हुए, मैंने मजबूरों को देखा है गांव छोड़कर बच्चों के साथ बीवी को लेकर गांव छोड़ के भागते हुए, मैंने मजबूरों को रोड पर चीजों को पटकते हुए देखा है। ऐसा मत सताइए, अल्लाह के लिए मत सताइए। मजबूर और जो ताकतवर है तो उसके पास तो जाता भी नहीं मालदार। दादा तुम्हारे पास कौन पूछेगा आकर, कौन आपसे, आपकी मर्जी, आप जब चाहे दे दें, मगर जो मजबूर है उसका तो जीना हराम कर देता है, सारी गालियां उसके सामने बक देता है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि, सुनिएगा क्या मिलेगा अगर आप मजबूर मकरूज को टाइम देते हैं, आपको क्या मिलेगा। इमाम अहमद इब्न हम्बल रहिमहुल्लाह सुनन इब्न माजा में भी हदीस अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है, हदीस का नंबर 2225 हदीस का नंबर है। कहते हैं सुलेमान बिन बुरैदा रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, मैंने नबी करीम सल्लम को फरमाते हुए सुना, मन अंदर मुअस्सिरन फलहु बिकुल यौम मिथलहु सदका, जो किसी मजबूर को एक दिन का टाइम देगा, मिसाल कहा जा रहा है, उसे जितना उसने कर्ज दिया है उतना कर्ज अल्लाह के रास्ते में सदका करने के बराबर उसे सवाब है। कहला तुम्मा समीतुहु यकूल मन अंदर मुअस्सिरन फलहु बिकुल यौम मिथलहु सदका, फिर मैंने अल्लाह के नबी को यह फरमाते हुए सुना, उसे डबल सदका करने, 1,00,000 रुपए किसी ने कर्ज दिया है, मैं बड़ी ही तादाद बता रहा हूं, और उस एक दिन की उसने मोहल्लत दी तो पहली बार अल्लाह के नबी ने कहा 1,00,000 अल्लाह के रास्ते में सदका करने के बराबर सवाब। फिर नबी फरमाते नहीं डबल डबल दो। कुल तो समय तो कहा रसूल अल्लाह, फिर मैंने अल्लाह के नबी वसल्लम को यह फरमाते हुए सुना है, कुल तो या तकुल मन अंदर मुअस्सिरन फलहु बिकुल यौम मिथलहु सदका, थुम्मा समितुका तकुल मन अंदर मुअस्सिरन फलहु बिकुल यौम मिथलैहि सदका, قال بكل يوم مثله صدقه قبل ان يحل الدين। दो बातें थी जो सुलेमान जो रावी हैं हल करना चाहते थे, वो एक गुना है या दो गुना है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा सुभान अल्लाह कि जब तक वो कर्ज अल्हम्दुलिल्लाह जब तक वो कर्ज माफ नहीं होता, जब तक वो माफ कर दे या उसको देना दे अदा ना कर दे, उस वक्त तक जितने दिन गुजरेंगे उसे उतने दिन अल्लाह तबारक व तआला सवाब देता जाएगा, एक एक दिन सदका करने का। फ़ैदा हल्लत दैन फअंदरहु फलहु बिकुल यौम मिथलिही सदका, और हल हो गया मसला सुभान अल्लाह, माफ नहीं किया तो एक दिन, क्या बात है अल्लाह के रसूल सल्लम की, माफ नहीं किया बस वक्त दे रहा, ठीक है 1 साल 360 दिन का सदका, उसका सवाब मिल गया। अगर हल हो गया मसला कर्ज का तो हर दिन दो दो मरतबा सदका करने का उसे मिसल ही दुगना उसे अल्हम्दुलिल्लाह अजर मिलेगा। यह है, इसलिए मेरी गुजारिश है इस हदीस की रोशनी में मालदार हजरात से कमजोरों को मौका दीजिएगा, कमजोरों को मोहल्लत दीजिएगा, उन्हें उन्होंने जो कर्ज लिया है तुम्हें सवाब मिलेगा। दूसरी जो हदीस हजरत हुजैफा रज़ी अल्लाह अन रावी हदीस हैं, और ये जो दूसरी हदीस है सुभान अल्लाह, ये हदीस सही बुखारी में है, बाब मन अंदरा मुसिरन मुअसिरन, इस बाब के अंदर सही मुस्लिम के अंदर भी मौजूद है ये हदीस। हदीस कितनी अच्छी है, अन्ना रजुलन उतिया बि अन्ना रजुलन अता बि अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल, एक आदमी को अल्लाह के पास लाया जाएगा रोज़े क़ियामत, फ़क़ाल अल्लाह तबारक व तआला उससे पूछेगा मादा अमिलता ली फिद दुनिया, सवाल होगा मेरे लिए दुनिया में तूने क्या किया। फ़क़ाल लहुर रजुल, रजुल आदमी कहेगा मा अमिलतु मिथ़्क़ाल ज़र्रतिन मिन खैरिन अर्जू का बिहा, मैं जर्रे के बराबर भी नेकी नहीं किया हूँ अल्लाह जिसकी मैं उम्मीद आज रख सकता हूँ। सुभान अल्लाह, सोच के देखिए, जर्रे के बराबर भी नेकी, यानी बहुत गुनहगार है, गुनाहों में डूबा हुआ। फ़क़ाल लहु सलासन व क़ाल फिस सालिसा, तीन मरतबा ये चीज़ चलेगी बात, फिर तीसरी मरतबा वो कहेगा, अरबी में लफ्ज है, ऐ रब्बी, ऐ मेरे परवरदिगार, कुंत आतैतनी फजलम मिन माल, तूने मुझे मालदार बनाया था दुनिया में, फिर दुनिया फकुंतु उबायु अन्नास, और मैं लोगों के साथ कारोबार करता, वकान मिन खुलुकी, और मेरे अखलाक ये थे, अतजावजु अन, मैं माफ कर देता कई लोगों को, वकुंतु यस्सिरु अलल मुसिर,
बहुत मजबूर है तो मैं उसे आसानी देता, टाइम देता। वो उन्दिरुल मुअसिर, जो भी आदमी मजबूर है टाइम, फकाल अज्ज व जल, अल्लाह तबारक व तआला, और कुछ लोगों को मैं माफ कर देता, माफ भी करता, मजबूरों को टाइम भी देता। और ऐसा आदमी है जिसके पास नेकियां नहीं है, नेकियां नहीं है, फकाल अज्ज व जल, अल्लाह ताला उस आदमी से कहेगा, नहनु औला बिदालिका मिनका तजावजु अन अब्दी फगफिर लहू, हम ज्यादा हकदार हैं तुझसे, तूने मेरे बंदों को माफ किया है, आज मैं तुझे माफ करता हूं, उसके सारे गुना माफ। अल्लाहु अकबर, उसके सारे गुना माफ। सही बुखारी सही मुस्लिम दोनों में यह हदीस मौजूद है। क्यों मालदार हजरात इस पे अमल नहीं कर लें और क्यों अपनी आखिरत ना बना लें? हम अपनी बात को ख़त्म करते हैं दो बातों के साथ। अपनी बात को इंशाअल्लाह ताला हम आज के इस दर्स को ख़त्म करते हैं। पहली बात, अगर हम इसको ना जिक्र करें यह दर्स अधूरा रह जाएगा। आमन रसूल बिमा उन्ज़िल इलैहि मिन रब्बिही वल मुमिनून, आखिर की दो आयतें, अक्सर आपने इन आयतों को सुना होगा, सूरह बकरा की आखिर की दो आयतें। इसके बारे में जो हदीस है वो हदीस आज सुन लीजिएगा। हदीस मुसनद अहमद की है, वसहा अल्बानी फी सहीह अलजामे, शेख अल्बानी ने इसको सही जामे में सही करार दिया है। उती तो खवाती मसूरत अलबकरा मिन कंज तहत अलअर्श लम युअतहुन्ना नबी क़ब्ली, अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे अर्श के खजाने से सूरह बकरा की आखिरी आयतें दी हैं, किसी नबी को यह नहीं दी गई। वाह अल्लाहू अकबर। अल्लाह, एक हदीस में आता है, कफता, रात में आदमी पढ़ ले उसके लिए काफी हो जाएगी। अर्श के खजाने के नीचे से जो आयतें हमें मिली हैं वो कितनी अहम आयतें हैं, कितनी ज़रूरी आयतें हैं, आप सोच के देख सकते हैं। इस पर हम अपनी बात आज के लिए ख़त्म करते हैं। सूरह आले इमरान की 90 पर एक आयतें सरसरी तौर पर मैंने कह दिया है, अब भाइयों के सामने एक बात उसमें इंशाअल्लाह ताला आप भाइयों के सामने कहूँगा मैं, और बात इंशाअल्लाह आज के दर्स की ख़त्म करता हूँ। एक आयत करीमा है सूरह आले इमरान की, आयत नंबर 8 है, वो बड़ी दिलों को दहला देने वाली या हमें इबरत वाली आयत है। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बाद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब, अल्लाह ताला हमारे दिलों को हिदायत के बाद मत फेरा। अल्लाह ताला, बहुत बड़ी बात है, कोई भी ये ना समझे कि मैं बस सब कुछ हो गया है, अब टिकटें जन्नत की हाथ में है, बस दाखिला लेना काफ़ी है। नहीं, ऐसा नहीं चलेगा मेरे भाई, ऐसा नहीं। कभी भी कोई भी शख्स गुमराह हो सकता है। वही लिखने वाले सहाबा, उनमें से कुछ लोग मुर्तद हुए हैं। उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के शौहर अल्लाह के नबी के हाथ पर इस्लाम लाकर मुर्तद हुए हैं। अल्लाह अकबर। वो ज़माने से चला है सिलसिला, वो ज़माने से किसी को भी हिदायत देकर छीन ली जा सकती है कोई भी। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हदीस के रावी राविया उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हैं, अस्मा बिन्त यज़ीद बिन सकन, समिआहा तुहद्दिथु अन्ना रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहती हैं मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अक्सर ये दुआ पढ़ते हुए सुना। काना युक्सिरु फि दुआ, हम भी पढ़े, रमजान का महीना है, पढ़ते रहे इस दुआ को। अल्लाहुम्मा मुकल्लिबल कुलूब सब्बित कल्बी अला दीनिक, ऐ अल्लाह तबारक व तआला दिलों के फेरने वाले, मेरे दिल को अपने दीन पर फेर दे। उम्मे सलमा कहती है मैंने अल्लाह के नबी से पूछा, या रसूल अल्लाह व इन्नल कल्ब ला यतकल्लब, क्या दिल पलटते रहते हैं, दिल ख्यालात अलग? قال نعم, नबी ने कहा हाँ। ما خلق الله من بني آدم من بشر إلا أن قلبه بين إصبعين من أصابع الله, जितने भी आदम के बच्चे हैं उनके दिल अल्लाह की दो उंगलियों के बीच में है। فإن شاء أقامه, अल्लाह चाहे तो उसे साबित कदम रखेगा। वह इन शाह का हूँ, अल्लाह चाहे तो उसे अल्लाह ताला गुमराह कर देगा। फनसअलुल्लाह रब्बना, खुद नबी फरमाते हैं हम अल्लाह से सवाल करते हैं जो हमारा रब है। अल्लाह यज़ीग़ क़ुलूबना बाद इज़ हदैतना, अल्लाह हिदायत देने के बाद हमारे दिलों को टेढ़ा न करे। वनसअलुहु, और हम अल्लाह से सवाल करते हैं, अय्याहब लना मिन लदुन्हु रहमा इन्नहु हुवल वहाब, अपनी तरफ से हमें रहमत अता करे, बेशक वह अता करने वाला है, बेशक वह अता करने वाला है। कितनी बड़ी हदीस है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी जरूरत है, आपको और मुझे नहीं है, आपको और मुझे नहीं है। रात दिन ये दुआ कीजिए, रात दिन ये दुआ कीजिए, इसकी हमें सख्त जरूरत है। आज ही के पारे में, पारा नंबर आज ही के पारे में सूरह आले इमरान ही के अंदर मुबाहले का भी तस्किरा है जो मैंने जिक्र नहीं किया था। अल्लाह से मैं दुआ करता हूँ, अल्लाह तबारक व तआला हमें इस पारे का और कुरानी मजीद का हक अदा करने की अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। अगर हमारी जबान से कुछ ऐसा निकला हो जिससे अल्लाह नाराज़ हो, अल्लाह उसे माफ़ फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला इस चीज़ में इखलास अता फरमाए, ज़खीरा आखिरत बनाए, मजबूर की मजबूरी को अल्लाह दूर फरमाए, परेशान हाल की परेशानी को अल्लाह दूर फरमाए। अल्लाह इस बीमारी को, करोना वायरस जैसी वबा को अल्लाह तबारक व तआला हरमैन की सरजमीन से दूर करे, इस मुल्क से अल्लाह तआला उस बीमारी को दूर करे। मुसलमानों को इसमें जो बदनाम किया जा रहा है, अल्लाह तबारक व तआला बदनाम करने वालों को हिदायत दे, और मुसलमानों को और इस्लाम को अल्लाह इज्जत दे। आमीन व सल्लल्लाहु अलैहि नबी करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।